وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا میرے محترم دینی بھائیوں عقل مند آدمی وہ نہیں ہے جو گناہ کی بجائے نیکی والا عمل کرے عقل مند آدمی وہ ہے اور واقعی عقل مند آدمی وہ ہے جو اپنی نیکی کو برباد ہونے سے بچائے ایک آدمی اللہ رب العالمین اس کو نیکی کا موقع دے کوئی شیطان سے لڑ کے اپنے نفس سے لڑ کے نیکی کرے لیکن اس نیکی میں اللہ رب العالمین کی رضا کی بجائے لوگوں کی تعریف اور لوگوں کی طرف سے لوگوں کے دلوں میں مقام یا دنیا کا کوئی فائدہ اگر اس نیکی کے بدلے آدمی چاہتا ہے تو سارا مجاہدہ کرنے کے باوجود ساری محنت کرنے کے باوجود بھی انسان کی وہ نیکی برباد ہو جاتی ہے دنیا میں آپ عقل مند آدمی اس کو نہیں کہتے ہیں جو آدمی بہت زیادہ کماتا بلکہ واقعی آدمی عقل مند آدمی وہ ہے جو اپنی کمائی کو صحیح طریقے سے استعمال کرتا ہے ایک آدمی لاکھوں سے کمائے اور اس کو برباد کر دے تو ایسے آدمی کو عقل مند نہیں کہا جاتا ہے عقل مند آدمی اس کو کہتے ہیں کہ جو بھی کماتا ہے اس کی حفاظت کرتا ہے اس کو صحیح طریقے سے استعمال کرتا ہے لہذا نیکی کمانا اگر عقل مندی ہے تو بڑی عقل مندی یہ ہے کہ ایک آدمی اپنی نیکی کی حفاظت بھی جانتا ہو ایک کسان اگر زمین میں اناج بوتا ہے اور اس سے فصل اگاتا ہے تو اس فصل کی حفاظت کرنا یہ بڑی عقل مندی ہے ورنہ ایک آدمی کھیتی کرے اور اس میں سے اناج اللہ رب العالمین اس کی فصل کو بڑی کرے لیکن وہ اپنی فصل کو چھوڑ دے اور گائے بکری آ کر وہ کھا جائیں اس کی حفاظت نہ کرے تو ایسا آدمی ناکام ہے اس نے اپنی کی ہوئی محنت کو برباد کر دیا لہذا ایک آدمی جب نیکی کرتا ہے تو اس نیکی کی حفاظت کی فکر بھی اس کو ہونا چاہیے اور شیطان دو میں سے ایک کام کراتا ہے یا تو یہ کہ وہ آدمی کو نیکی کرنے نہیں دیتا اس کو سست بناتا ہے اور نیکیوں میں رکاوٹیں ڈالتا ہے آدمی نیکی کرے ہی نہیں لیکن جب آدمی نیکی کرتا ہے تو دو میں سے ایک برائیاں اس کے اندر پیدا کرتا ہے جو اس کی نیکی کو برباد کر دیتی ہے یا تو وہ ظاہری اعتبار سے نیکی کو بگاڑتا ہے یا باطنی اعتبار سے ظاہری اعتبار سے کیا ہے وہ اس نیکی میں بدعات کو شامل کر دیتا ہے اس آدمی کو نیکی کرنے میں سنت کا طریقہ چھوڑ کے بدعات والے طریقے پر وہ نیکی کروا دیتا ہے اس کی نیکی بدعات کی وجہ سے برباد ہو جاتی ہے ظاہری اعتبار سے عمل کا سنت کے مطابق ہونا ضروری ہے اگر عمل سنت کے مطابق نہیں ہوگا تو اللہ تعالیٰ اس نیکی کو قبول نہیں کرے گا من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد كل بدعة ضلالة حدیث میں کئی حدیثوں میں آیا ہے کہ بدعت والا عمل رد ہو جاتا ہے تو یا تو آدمی کو نیکی کرواتا ہے اور اس نیکی میں بدعت شامل کر دیتا ہے تاکہ نیکی برباد ہو جائے ظاہری شکل نیکی کی بگاڑ دیتا ہے یا دوسرا طریقہ نیکی کے برباد کرنے کا کیا ہے کہ اس نیکی میں باطنی حالت بگاڑ دیتا ہے یا تو نیکی کا ظاہر خراب کرتا ہے یا پھر نیکی کا باطن خراب کرتا ہے نیکی کا باطن کیسے خراب کرتا ہے اس نیکی میں نیت کو بگاڑ دیتا ہے تو چاہے حج کو جا چاہے تو صدقات کر چاہے تو نماز پڑھ
चाहे तो दीन की खिदमत कर, उसके नताइज चाहे जितने अच्छे आए, तेरी नेकी आखरत में तुझको फायदा नहीं पहुंचा पाएगी। क्यों? इसलिए कि उस नेकी में आदमी की नीयत को शैतान बिगाड़ देता है। खालिस अल्लाह के लिए करने की बजाय इंसान लोगों की तारीफ के लिए या दुनिया के किसी फायदे के लिए नेकी करता है। लिहाजा एक मुसलमान को इस बारे में बहुत हसास होना चाहिए कि नेकी करना अगर बहुत बड़ी चीज है तो उससे बड़ी चीज यह है कि एक आदमी नेकी को अल्लाह के लिए करे। कोई भी काम चाहे वो बड़ा हो या छोटा, अगर आप एक सुभानअल्लाह भी कहते हैं वो भी खालिस अल्लाह के लिए होना चाहिए। अगर आप हजारों नहीं एक रुपया किसी गरीब फकीर को मिस्कीन को देते हैं वो भी अल्लाह के लिए होना चाहिए। अगर आप दो रकत नमाज पढ़ रहे हैं और आपकी लंबी लंबी आप तहज्जुद की नमाज नहीं बल्कि दो हल्की फुल्की रकतें आप पढ़ रहे हैं, मुख्तसर नमाज आप पढ़ रहे हैं, वो भी अल्लाह के लिए अगर है तो वो 50 साल की इबादत से बेहतर है जो गैर अल्लाह के लिए हो, जो नाम और शोहरत के लिए हो। लिहाजा असल कामयाबी ये नहीं है कि आदमी नेकी करे, असल कामयाबी ये है कि आदमी जो भी अमल करे वो अपने रब अपने मालिक अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए करे। इस बात को याद रखें, असल अकलमंदी ये नहीं है कि आदमी गुनाह से बच के नेकी करे, नेकी वाला काम करे, असल अकलमंदी ये नहीं है। असल अकलमंदी ये है कि आदमी जो भी नेकी करे वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए करे, वो सिर्फ आखिरत की कामयाबी के लिए करे, वो अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए करे। ये ऐसी चीज है कि जिस इंसान को ये चीज नसीब हो गई वो दुनिया का सबसे कामयाब इंसान है। उसकी निगाह में मखलूक की बजाय खालिक की बढ़ाई हो तभी जाके ये हो सकता है। जिस इंसान के दिल में अल्लाह की तारीफ की कदर बंदों की तारीफ से ज्यादा है, जिस इंसान की निगाह में अल्लाह का इनाम बंदों के इनाम से बढ़ के है, वही आदमी मुखलिस बन सकता है वरना नहीं। और अल्लाह की पहचान के बगैर, अल्लाह की अजमत के एहसास के बगैर इखलास पैदा नहीं होता है। आदमी अल्लाह को पहचानेगा तभी तो अल्लाह के लिए अमल करेगा। अल्लाह की तारीफ की अजमत उसके दिल में होगी तभी तो अल्लाह की तारीफ के लिए अमल करेगा, वरना तो सारे बंदे सामने हैं, देखने वाले सामने हैं। अगर दिल में यकीन है कि मेरी नेकी अल्लाह देख रहा है, वो अल्लाह जो अर्श का रब है, वो अल्लाह जो सारी कायनात का निजाम चला रहा है, वो अल्लाह जिसके हाथ में सारी इंसानियत की तकदीर है, जिसको चाहता इज्जत देता है, जिसको चाहता जिल्लत देता है, जिसको चाहता है दुनिया की नेमतें अता करता है, जिसको चाहता महरूम करता है, जिसको चाहे जन्नत दे, जिसको चाहे जहन्नम दे, सब कुछ उसके हाथ में है। उस अल्लाह के लिए नेकी करना तभी मुमकिन है जब उस अल्लाह का तारुफ इंसान के दिल में हो। जब उसको पहचाना नहीं तो उसके लिए अमल कैसे करेगा? लिहाजा इखलास दीन में बहुत जरूरी है। आप छोटे से छोटा काम करें, एक अल्लाह के लिए करें, अल्लाह की रजा के लिए करें, अल्लाह मुझसे राजी हो जाए, अल्लाह ताला मुझसे खुश हो जाए, अल्लाह ताला इस पर मुझको इनाम दे दुनिया में भी और आखिरत में। ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ مومن کے کلمات اور اس کے جذبات یہ ہونے چاہیے کہ اللہ ہم کو دنیا میں بھی کامیاب کر، آخرت میں بھی ہم کو بھلائی دے، دنیا میں بھی بھلائی، آخرت میں بھی بھلائی، اور جہنم کے عذاب سے ہم کو بچا لے۔ اس مزاج کے ساتھ زندگی گزارنا کہ انسان اگر بھلائی چاہتا ہے تو اللہ سے چاہے اور برائی سے نجات چاہتا ہے تو اللہ سے، مخلوق سے نہیں، ये ईमान का कमाल है। लिहाजा आज की इस गुफ्तगु में रियाकारी की बुराई क्या है और अगर मौका रहा तो उससे कैसे बचें, इंशाअल्लाह इस बारे में कुछ बातें हम देखेंगे। अल्लाह ताला फरमाता है अपने नबी को, अल्लाह ताला ने इस बात का हुक्म दिया कि लोगों को ये पैगाम पहुंचाएं। अल्लाह ने फरमाया कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम, ऐ नबी आप लोगों को बता दीजिए कि मैं भी तुम्हारी तरह एक बशर हूं, तुम इंसान हो मैं भी एक इंसान हूं। इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम यूहा इलै, और मेरी तरफ अल्लाह की तरफ से ये पैगाम आया है, मेरी तरफ
اللہ تعالیٰ نے یہ وحی کی ہے، انما الہکم الہ واحد، کہ تمہارا معبود تو بس ایک معبود ہے، تمہارا معبود اگر ہے تو ایک ہی معبود ہے، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ فمن کان یرجو لقاء ربہ، تو جو اپنے رب سے ملاقات کی امید رکھتا ہے، جو اس بات کی امید لگائے ہوئے ہیں کہ ایک دن اللہ سے ملاقات ہوگی تو انعام دے گا، جس کے دل میں اپنے رب سے ملاقات کی امید ہے، فلیعمل عملا صالحا، اس کو چاہیے کہ وہ عمل نیک عمل کرے، وہ بھلائیاں کرے، گناہ سے بچے، وہ نیک اعمال کرے، لیکن ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے۔ معلوم ہے کہ جو آدمی اللہ رب العالمین سے اچھے حال میں ملنا چاہتا ہے، اس کو دو کام کرنے ضروری ہیں، ایک اس کے اعمال برے نہیں اچھے، لیکن دو اس کے اچھے اعمال میں نیت اچھی۔ آدمی اعمال کو تو اچھا بنا لیتا ہے، نیت کو اچھا نہیں بنا پاتا ہے۔ کتنی عجیب بات ہے کہ ایک آدمی وضو نہ کرے اور نماز پڑھ لے، نماز ہوتی ہے نہیں، بڑا نہیں، بچہ بھی اس بات کو جانتا ہے کہ بغیر وضو کے تو نماز نہیں ہوتی، اگر پڑھ بھی لے رات بھر نماز پڑھتا رہے، رات بھر نماز پڑھتا رہے، مجاہدہ، نیند چھوڑی اس نے، اور اس نے اپنا آرام چھوڑا، بیمار تھا اور سارے کام کاج چھوڑ کے اس نے رات بھر نماز پڑھی، وضو اس نے نہیں کیا، آپ کیا کہیں اتنا مجاہدہ کہ کچھ تو ملے اس کو، کیا ملے گا اس کو؟ اس کو کچھ نہیں ملے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے نماز کی قبولیت کے لیے جو شرط ہے وضو، وہ نہیں کی، وضو نہیں کیا۔ تو چاہے ایک رات نہیں، زندگی بھر نماز پڑھتا رہے، 60 سال نماز پڑھتا رہے، بغیر وضو کے اگر تو نماز پڑھے گا، اللہ تیری نماز قبول نہیں کرے گا۔ لا تقبل صلاۃ بغیر طہور، بغیر وضو کے نماز قبول نہیں ہوتی ہے۔ تو جیسے بغیر وضو کے نماز قبول نہیں ہوتی ہے، چاہے جتنا ہی پڑھ لے، ویسے بغیر اخلاص کے کوئی نیکی قبول نہیں ہوتی ہے۔ صرف ایک نماز نہیں، نماز، صدقہ، حج اور ذکر، تلاوت، صدقات، عمرہ یا دین کی خدمت، دین کے لیے بولنا، لوگوں کو دین سکھانا، قرآن پڑھنا، قرآن پڑھانا، کوئی نیکی قبول نہیں ہوتی ہے۔ چھوٹی نیکی ہو، بڑی نیکی، اور بہت خرچہ کیا میں نے حج کے لیے، 5 لاکھ خرچ کر کے گیا تھا، اچھی بات ہے، قبول نہیں ہوا۔ کیوں؟ اس لیے کہ حاجی کہلانے کے لیے تو گیا تھا، اللہ کو راضی کرنے کے لیے نہیں، تو لوگوں کی تعریف سننے کے لیے گیا تھا کہ حاجی صاحب ہیں، تو لوگوں کی تعریف کے لیے گیا تھا، تو لوگوں کے درمیان حاجی کا لقب پانے کے لیے گیا تھا، تو چاہے تو 1 لاکھ نہیں، 10 لاکھ، 50 لاکھ خرچ کر دے، اپنی پوری پونجی خرچ کر دے، اور چاہے تیرے پاؤں میں زخم آ جائے، تب بھی تیرا حج قبول نہیں ہوگا۔ کیوں؟ تیرا دل خالق کی بجائے مخلوق کی طرف متوجہ تھا، تیرے دل میں اللہ کی رضا کی طرف نہیں بلکہ مخلوق کی رضا کی طرف تھی۔ کتنے نادان ہیں وہ لوگ جو بڑے بڑے عمل کرتے ہیں لیکن اپنے دل کی صلاح نہیں کرتے۔ ایک دل آدمی صحیح کر لے تو اس کا چھوٹا عمل بھی نجات کا ذریعہ بن سکتا ہے، اور اگر دل صحیح نہ ہو تو بڑا عمل بھی نجات نہیں، ہلاکت کا ذریعہ بن سکتا ہے، ہلاکت کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ حج کر کے جہنم میں جائے گا، نماز پڑھ کے جہنم میں جائے گا، تلاوت کر کے جہنم میں جائے گا۔ کیوں؟ تلاوت کی وجہ سے نہیں، تلاوت غیر اللہ کے گندگی کرنے کی وجہ سے، حج لوگوں کے لیے کرنے کی وجہ، نماز لوگوں کے لیے پڑھنے کی وجہ سے۔ کیوں ہم اپنی نیکیاں برباد کر رہے ہیں؟ ہم اپنے حال پہ غور کریں، ہم کیوں اپنی نیکی برباد کرتے ہیں؟ کیوں اتنی محنت برباد کرتے ہیں؟ کیوں نہ ہم اپنی نیتوں کو صحیح کر لیں؟ کیا جاتا ہے اس میں؟ یہ تبھی ممکن ہے جب بندے کے دل میں بندوں سے زیادہ بندوں کے رب کا مقام ہو۔ آدمی بولتا ہے اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے،
अल्लाह के सिवा कुछ नहीं होता है, अल्लाह ताला के सिवा कोई बदला नहीं दे सकता है। लेकिन क्या नेकी करते वक्त आदमी नमाज पढ़ रहा है मस्जिद के अंदर है, घर के अंदर है, मसलन रात में उठा, नींद नहीं आ रही, तहज्जुद के लिए उठा, अब क्या दिल में ख्याल आता है कि कोई देख ले ताकि ये सोचे कितना नेक इंसान है, बीवी देखे, हाँ बच्चे देखें, भाई देखे, बहन देखे, माँ बाप देखें कि फुलाना कितना नेक इंसान है, और इसके बर्तन और वुजू की आवाज पड़ोस में जाए, उन्हें मालूम हो कि हाँ देखो कितने बज रहे हैं, 4 बज रहे हैं, 3 बज रहे हैं, इस वक्त में उठाए और कुल्ली करने की आवाज आ रही है, नाक से नखने की आवाज आ रही है, अच्छा वुजू कर रहा है, क्या है दिल में चाहत आती है? अगर ये दिल में चाहत है तो अभी हम कामिल मोमिन नहीं बने हैं, अभी हम सही इंसान नहीं बने, हम वो नहीं बने जो अल्लाह चाहता है, हम वो नहीं बने जो अल्लाह चाहता है। अल्लाह का बंदा कौन? जो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह का बंदा हो, किसी और का नहीं, उसकी चाहत अल्लाह की रजा हो। कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन لا شريك له وبذلك امرت وانا اول المسلمين। ऐ नबी आप कहिए मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरा जीना, मेरा मरना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है, لا شريك له उसका कोई शरीक नहीं, وبذلك امرت और मुझे इसी बात का हुक्म दिया गया है, وانا اول المؤمن وانا اول المسلمين मैं सबसे पहला इसका फरमाबरदार, मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरा जीना मरना मेरा सब अल्लाह के लिए, मेरी जिंदगी का हर काम अल्लाह के लिए, मेरी जिंदगी का मकसद एक, मेरा रब मुझसे राजी हो जाए। एक बादशाह औरत एक कुत्ते को पानी पिलाती है, अल्लाह ताला उस एक नेकी को कबूल करके उसकी मगफिरत कर देता है। अगर अल्लाह के नजदीक एक नेकी भी ऐसी हो जो वाकई नेकी हो, इखलास वाली हो, सिर्फ अल्लाह के लिए हो, उस एक नेकी पर भी अल्लाह ताला एक इंसान की मगफिरत करके उसको जन्नती बना सकता है। वो एक नेकी तेरे पास है कि नहीं है? एक नेकी ऐसी कर, और किसी के पास अगर हजारों नेकी ऐसी हो, आप सोचिए वो एक फाहिशा औरत है, बदकार औरत है, जिनाकार औरत है, उसके पास एक नेकी ऐसी है, जंगल बयाबान में कोई देखने वाला नहीं, और इंसान भी नहीं कुत्ता है, ऐसा जानवर है कि बर्तन में मुंह डाल दे तो बर्तन भी धोना पड़ता है कितनी मर्तबा, साल, और हदीस में 8वीं मर्तबा मिट्टी से धोने का जिक्र है। आप सोचिए ऐसा जानवर, उसको एक बार पानी पिलाया उसने, कुएं में उतरी और मोजे में पानी लेकर आके उस कुत्ते को पानी पिलाया, कोई देखने वाला नहीं, कोई देखने वाला नहीं, लोगों की तारीफ के लिए नहीं, उस जानवर पर रहम करके उसने नेकी की कि जानवर के साथ भला सलूक करना अल्लाह को पसंद है, एक भलाई है। आप सोचिए एक नेकी इंसान की मगफिरत का जरिया बन सकती है। अगर एक इंसान इस बात का आदी हो जाए कि वो कोई काम सिवाय अल्लाह को राजी करने के लिए नहीं करेगा, जो भी नेकी करेगा 2 रकत पढ़ रहा है अल्लाह के लिए, चाहे वो मजमे में भीड़ उसको देख रही हो, लाखों लोगों के बीच में नमाज पढ़ रहा हो, किसी की तरफ दिल नहीं है उसका, अल्लाह की तरफ दिल है, ये क्या देंगे मुझको, ये लोग क्या देंगे मुझको, ये खुद फकीर है। यार यह الناس انتم الفقراء الى الله والله هو الغني الحميد, ए लोगों तुम सब के सब अल्लाह के आगे फकीर हो, मोहताज हो, अल्लाह है जो गनी है, तारीफ के लायक है, ये क्या देंगे, मेरी नमाज को देख के तारीफ करेंगे क्या हो जाएगा प्लस, मेरे सदकात को देख के कहेंगे माशाल्लाह कितना सखी आदमी है, क्या हुआ इससे, मेरे हज को देख के कहेंगे माशाल्लाह अल्लाह ने आपको 2-2 हज की तौफीक दी, क्या होगा इससे, मेरी तिलावत सुनेंगे क्या कारी साहब है माशाल्लाह कितना अच्छा कुरान पढ़ते हैं, क्या हुआ इससे, दीन की दावत लोगों को दे रहा है क्या, तारीफ ठीक है हो गया, क्या उसकी तारीफ से तुझको मिलने वाला है, उसके दिल में जगह बना के
क्या मिलने वाला है? लोगों के पास जगह बनाने की बजाय अल्लाह के पास जगह क्यों नहीं? घटिया के पास जगह बनाने की फिक्र है। सब इस्मा रब्बिकल आला, अल्लाह जो रब्बुल आलमीन है सबसे आला है, उसके पास बनाने का मौका है जगह क्यों नहीं? कितना बेवकूफ है आदमी। एक आदमी के पास मौका है, या तो वो कमजोर, मोहताज, नाकिस, ऐब वाले इन बंदों के पास जगह बनाए, या कुदरत वाला, अता करने वाला, सखी, रहम करने वाला और हर चीज पर कादिर उस अल्लाह के पास जगह बनाए। दो में से ऑप्शन है। तेरी दो रकत किसके पास जगह बनाना चाह रहा है? तेरा एक रुपए का सदका किसके पास जगह बनाना चाह रहा है? तेरी एक नेकी जिक्र कर रहा है, तिलावत कर रहा है, किसके पास जगह बनाना चाहता है? बंदों के पास जो आज है कल नहीं है, जो आज तेरी तारीफ करें कल तेरी बुराई करेंगे, जो तुझको कुछ चाह के भी नहीं दे सकते, जो तुझको जन्नती नहीं बना सकते, जो कयामत के दिन तुझसे भागेंगे, कोई किसी के काम नहीं आएगा। उन बंदों के पास जगह बना कि तू पागल है, नादान है, जाहिल है, क्यों उनके पास जगह बना रहा है? क्यों ना तो अल्लाह के यहां अपना मकाम बनाए कि जो अता करे तो उसकी अता को कोई रोक नहीं सकता है। जो अता करे तो ऐसी अता है कि उसकी तरह कोई दे नहीं सकता, उससे बेहतर कोई दे नहीं सकता है। मा इंदकुम यनफद व मा इंदल्लाह बाक, तुम्हारे पास जो भी है सब खत्म होने वाला है, अल्लाह के पास जो है वो बाकी रहने वाला है। तो तुम फानी की बजाय बाकी के लिए क्यों नेकी नहीं करता है? एक आदमी अगर इस बात पर गौर कर ले तो उसको हर नेकी की कदर आएगी। आप बताइए, एक आदमी अगर 40 साल से लोगों के लिए नेकी कर रहा है, सब गया, सब बर्बाद, चाहे बड़ी से बड़ी नेकी सब बर्बाद, लोगों के लिए क्या? नहीं, अल्लाह को नहीं चाहिए। अल्लाह को सिर्फ वही अमल चाहिए जो अल्लाह की है। नमाज, रोजा, तस्बीह, तिलावत, जिक्र, इल्म, दावत, सारी नेकियां। अल्लाह को सिर्फ वही नेकी चाहिए जो खालिस अल्लाह की है। तो अब तक तूने जितना किया तेरी हर वो नेकी बर्बाद है जो खालिस अल्लाह के लिए तूने नहीं की है। आदमी कितना अफसोस होगा कियामत के दिन जब जाएगा, मैं हज किया, मैं तिलावत किया, मैं नमाजें पढ़ा, तरावी पढ़ा, तहज्जुद पढ़ा, पांच वक्त का नमाजी मैं था, मैंने हज किया है, मैं सदकात किया, मैंने फुला किया चीज, कितनी सारी चीजें किया मैंने, किया गरीब यतीम मैंने, किसके सबके लिए मैंने किया। और अल्लाह उस दिन पूछे, तूने सबके लिए किया, मेरे लिए क्या किया? मेरे लिए तूने क्या किया? ये सारा तो तू दुनिया में पाके, दुनिया में इज्जत मिल गई तुझको, सारी इज्जत दुनिया की पा लिया, एक इंसान अल्लाह के लिए उसने क्या किया? एक आदमी कयामत के दिन कितना अफसोस करेगा जब मालूम पड़ेगा मेरी एक भी नेकी अल्लाह के मकबूल नहीं है, उसको क्या हाल होगा? लिहाजा आदमी को आज ही होश में आना जरूरी है। रिया ऐसी बीमारी है कि रिया का मरीज कभी अपने आप को बीमार नहीं समझता है, इतनी खतरनाक बीमारी है। नहीं, उसको कुछ नहीं होता, मैं अल्लाह के लिए करता हूं, लेकिन अंदर वो बीमारी मौजूद होती है, एहसास नहीं होता है। खास तौर से आज के हमारे इस दौर में जिसमें हर आदमी के हाथ में मोबाइल फोन है, उसकी जाती जिंदगी हो या समाजी जिंदगी हो, दीनी जिंदगी हो या दुनियावी जिंदगी हो, हर आदमी की जिंदगी इंटरनेट पे आ रही है। आदमी दुआ कर रहा है, फोटो निकाल के डाल रहा है, हज कर रहा है, फोटो निकाल के डाल रहा है, उमरा कर रहा है, एहराम में है, वीडियो फोटो निकाल के उसको फेसबुक और व्हाट्सएप पे डाल रहा है। एक आदमी किसी गरीब की मदद कर रहा है, फोटो निकाल के उसको डाल रहा है, दीन की दावत दे रहा है, इल्म हासिल कर रहा है, जिक्र कर रहा है, तिलावत कर रहा है, छोटी सी छोटी नेकी तन्हाइयां, जहां रिया का मौका नहीं था, अकेले में कुछ कर रहा था, वो भी रिया का जरिया बन उसको भी डाल रहा है ताकि लोग तारीफ करें। सुना, हम अपनी नेकियों को बर्बाद कर रहे हैं सोशल मीडिया के जरिए से भी। आज अपनी नेकियों को हम खुद बर्बाद कर रहे हैं। हमसे ज्यादा हमारा दुश्मन कौन?
हमसे ज्यादा हमारा दुश्मन और कौन है कि अगर कोई आदमी आए और हमारे नामा अमल से सारी नेकियां ले ले, फेंक दे उसको, हम क्या कहेंगे? दुश्मन ही हमारा है। क्यों? हमारी नेकियां इसलिए इतनी मेहनत की बर्बाद होती है। भाई आपकी जेब में पैसा है, कोई आदमी हाथ डाल के निकाल ले और उसको नाली में फेंक दे, बह के चला गया पैसा, आप उसको दुश्मन कहोगे? आप अपने हाथ से अपनी नेकियां बर्बाद कर रहे हैं, आपसे बढ़ के आपका दुश्मन कौन है? इतनी मेहनत से की हुई नेकियां सिर्फ एक अपने दिल को सही कर, ये नहीं करके हम अपनी नेकियां बर्बाद करते हैं। अल्लाह के लिए नेकी कर, लोगों के लिए नहीं, हम खुद अपने दुश्मन आज बने हुए हैं। और सोशल मीडिया के आने से ये चीज और ज्यादा बढ़ गई है। तो आज इसी बारे में कुछ बातें हमको देखने के लिए, कितनी खतरनाक चीज है, कितना बड़ा नुकसान इसमें है और हमको इसके लिए कितना चौकन्ना होना जरूरी है। इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं रिया के बारे में, कहते हैं हुआ मुश्तक़ मिन रुया, रिया का जो लफ्ज है वो रुया देखने से जुड़ा हुआ है। रिया का लफ्ज कहां से आया? देखना, उसको क्या कहते हैं? रुयत। कहते हैं वल मुराद बिही इज़हारुल इबादति लिक़स्द रुयति الناس لها ويحمدوا صاحبها। रिया किसको कहते हैं? कहते रिया ये है कि एक आदमी अपनी इबादत का इजहार करे ताकि लोग उसको देखें। उसका इरादा क्या है? अपने अमल को, इबादत को जाहिर करना ताकि लोग उसको देखें और उस पर तारीफ करें। लोग मेरी नेकी देखें और लोग अपने दिल में या अपनी जुबान से मेरी तारीफ करें। इस नीयत के साथ नेकी करने को रिया कहते हैं। एक आदमी अकेला मस्जिद में आया, एक आदमी कोने में वहां बैठा हुआ है, वो इस कोने में आके दो रकत पढ़ रहा है। अब वो आदमी उसको देख रहा है, अब इसके दिल में ख्याल पैदा, आया तो कहा अल्लाह के लिए, मैं दो रकत पढ़नी है। अब दो रकत पढ़ते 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 उसके दिल में क्या बात आई? एक आदमी कोने में बैठ के मुझको गौर से देख रहा है। अब उसको 5 मिनट में दो रकतें पढ़नी थी, अब उसने क्या कर दिया? सूरत लंबी कर, और सुकून और वकार से जैसे आम तौर से नमाज पढ़ता था, अब नहीं, अब कैसी पढ़ रहा है? अब एकदम अल्लाह वालों की नमाज पढ़ रहा है। ऐसी नमाज कि उसको देख के वो आदमी उठ के नमाज के बाद मुसाबा करने के लिए आ जाए। कौन आदमी है इतनी सुकून वाली नमाज? इसकी नमाज देख के मेरे दिल में सुकून पैदा हो गया, ये अल्लाह वाला हो सकता है। क्यों पढ़ा नमाज ऐसी? लोगों की। उस एक आदमी बाद वक्त तो पता चला कि वो अपना मोबाइल चेक कर रहा था, उसको देख भी नहीं रहा था, मैं समझ रहा था उसको देख रहा है। क्या फायदा है? उसकी तारीफ तो नहीं मिली, उसके दिल में तेरी जगह तो नहीं बनी, लेकिन तूने अपनी नेकी गंवा दी अपनी गंदी नीयत की वजह से। कभी ऐसा होता है कि वो देखा, देख रहा है उसको, लेकिन वो देख के क्या सोच रहा है? अच्छा, मैं इसको कई बार नमाज पढ़ते देखा हूं, ऐसी नहीं पढ़ता ये, झटके वाली नमाज पढ़ता है, लेकिन अब क्योंकि मैं देख रहा हूं इसलिए नमाज लंबी कर दी। तो बजाय उसके दिल में जगह बनने के, उसके दिल से इसका मकाम क्या हो गया? घट गया। कभी ऐसा भी होता है, क्या फायदा हुआ इस नियत का? अपनी नेकी भी बर्बाद कर दी, अपनी इज्जत भी खराब कर दी। जो मकसूद है वो तो नहीं मिला, उल्टा मिला। इज्जत की बजाय जिल्लत मखलूक के पास नहीं, मखलूक के साथ साथ खालिक के पास। क्या हासिल है? क्यों करे आदमी लोगों के लिए नेकी? क्यों ना हम अपनी हर नेकी एक अल्लाह के लिए करें, चाहे वो नेकी छोटी। देखिए, मखलूक छोटे पे राजी नहीं होती। एक फकीर को भी आप छोटा पैसा दे और राजी नहीं होता, नहीं साहब बड़ा चाहिए हमको, 10 का नोट चाहिए बोलते। आज छोटा आप नोट दो, उसको चिल्लर दो, आप नहीं लेता हो, उनका भी ग्रेड क्या हो गया? थोड़ा भी हाई हो गया। मखलूक थोड़े पे भी राजी नहीं होता, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन, आप खजूर का एक टुकड़ा सदका करो, अल्लाह उसको भी कबूल करता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपकी छोटी नेकी को भी जाया नहीं करता है। चाहे आप खजूर का एक टुकड़ा क्यों ना सदका करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको भी कबूल करता है। मखलूक थोड़े पे राजी नहीं होती, ज्यादा चाहिए उसको।
तो आप मखलूक के लिए क्यों अमल करें जो थोड़े पे राजी नहीं होती है? क्यों ना आप उस खालिक के लिए अमल करें जिसके नजदीक थोड़ा भी बड़ा है? वो बंदे की नीयत देखता है, न कि उसकी कमियत। क्वांटिटी नहीं देखता है कि कितना बंदा कर रहा है, ये देखता है कि इसके पीछे इसका इसकी नीयत, इसके जज्बात क्या है। अगर जज्बात उसके आला है तो छोटी नेकी भी अल्लाह के नजदीक आला है, और अल्लाह ताला उसके सदके को कबूल करके उसको परवान चढ़ाता है, खजूर का आधा टुकड़ा उसको अल्लाह बढ़ा के, जैसे बछड़े के परवान चढ़ाते हैं, उसकी तरबियत करके बड़ा बनाते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको बहुत पहाड़ के बराबर बना। उस अल्लाह के लिए आदमी क्यों ना नेकी करे जो बंदे की नेकी को कई गुना करता है। आज हम इखलास खोते चले जा रहे हैं, हर नेकी आदमी लोगों के लिए करता है, अल्लाह के लिए क्यों नहीं? एक आदमी सिर्फ अल्लाह के लिए नेकी करे, नेकी का हकदार अगर कोई है तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह है। कोई पड़ोसी के लिए नेकी कर रहा है, कोई सामने कोई बैठा हुआ उसके लिए नेकी कर रहा है, कोई सियासत में जाने के लिए नेकी कर रहा है, कोई आदमी कोई लोगों के तमगा लेने के लिए नेकी कर रहा है, कोई दुनिया पाने के लिए नेकी कर रहा है, कोई लोगों की तारीफ पाने के लिए नेकी कर रहा है। क्यों? कोई इसलिए नेकी कर रहा है कि मेरे मरने के बाद लोग मेरी तारीफ करें। आदमी शहीद इसलिए हो कि लोग उसके बाद कहें कि शहीद, ये भी जहन्नम में जाएगा, दुनिया में मिला ही नहीं उसको कुछ, मरने के बाद लोगों ने तारीफ की फिर भी जहन्नम में गया, उसको अपनी जिंदगी में अपनी तारीफ देखनी नसीब नहीं हुई फिर भी जहन्नम में गया। सोचिए कितना बदकिस्मत आदमी है, अपनी जिंदगी में उसने तारीफ नहीं देखा फिर भी जहन्नम में गया। अल्लाह ताला को रिया इतनी सख्त नापसंद है, तो कोई भी अमल कर सिर्फ अल्लाह के लिए अमल कर, अल्लाह के सिवा कोई इस लायक नहीं कि अपनी नेकी उसके लिए अमल करे। ये तभी मुमकिन है जब तेरे दिल में रब्बुल आलमीन की अजमत सारी मखलूकात से ज्यादा हो। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की अजमत की नाकदरी की का नतीजा है कि आदमी बंदों के लिए अमल करता है। वमा कदरुल्लाह हक्का कदरिही, उन्होंने अल्लाह की कदर नहीं की जैसी करनी चाहिए थी। जो आदमी बादशाह उसकी नेकी देख रहा है और वो फकीरों को उनको दिखाए अपनी नेकी, किसी आदमी से तसव्वुर कर सकते आप? एक आदमी बादशाह उसको देख रहा है और बादशाह से मुंह फेर के वो फकीरों के लिए अमल करें, आप देखिए कोई आदमी तसव्वुर कर सकता है इसका? तो बादशाह के लिए क्यों नहीं, भिखारियों के लिए क्यों नहीं की करे आदमी जो उसको कुछ दे नहीं सकते? इससे ज्यादा नादान आदमी कौन है कि जो रब्बुल आलमीन की बजाय मखलूक के लिए अमल करे। तो कहते हैं कि लोगों की तारीफ के लिए नेकी करना ये रिया है। अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, खरज अलैना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार हमारे पास तशरीफ लाए, वनहनु नतज़ाकरुल मसीह अद्दज्जाल, और हम मसीह अद्दज्जाल का आपस में तज़किरा कर रहे थे। فقال الا اخبركم بما هو اخف عليكم عندي من المسيح الدجال, कहा कि मैं तुमको बताऊं मेरे नजदीक मसीह अद्दज्जाल से ज्यादा तुम पर मुझको किस चीज का डर है? मुझको तुम पे इतना डर नहीं मसीह दज्जाल का, जितना एक और चीज है मुझे ज्यादा डर है कि तुम्हें उसका खतरा बड़ा है। मसीह दज्जाल से ज्यादा मुझे जिस चीज का तुम पर खौफ खदशा खतरा है वो क्या है बताऊं? فَقُلْنَا بَلَا يَا رَسُولَ اللَّهِ, कहा अल्लाह के रसूल बताइए जरूर बताइए। فقال الشرك الخفي, कहा छुपा हुआ शिर्क, और वो क्या है? कहा أَنْ يَقُومَ الرَّجُلُ وَيُسَلِّي وَيُزَيِّنُ صَلَاتَهُ لِمَا يَرَى مِنْ نَظَرِ رَجُلٍ, कहा कि आदमी खड़ा होकर नमाज पढ़े और वो अपनी नमाज को और अच्छा बनाए इस वजह से कि कोई इसको देख रहा है। मालूम हुआ कि अगर आदमी नेक अमल शुरू करे और दरमियान में उसकी नीयत खराब हो, इससे भी अमल बर्बाद होता है। आया था अल्लाह के लिए, खड़ा हुआ अल्लाह के लिए, फिर बीच में रास्ता बदल दिया, कोई मस्जिद में दाखिल हुआ, अब इसने अपनी नमाज अच्छी बनानी शुरू कर दी, अब यह अमल बर्बाद है। बाद उलमा ने कहा
जहां से नियत बिगड़ी वहां से बर्बाद, बाद उलमा ने कहा पूरा अमल बर्बाद है। हदीस में क्या है, रियाकारी क्या है कि एक आदमी नमाज पढ़े और उसको अच्छा बनाए, क्यों, ताकि कोई देखने वाला उसको देख रहा है, उसको दिखाने के लिए अपनी नमाज को अच्छा करे। ये कितनी खतरनाक चीज है, मुझे दज्जाल का तुम पे इतना डर नहीं जितना इस चीज का है। ये दज्जाल से खतरनाक चीज है कि एक इंसान अल्लाह की बजाय किसी और के लिए अपने अमल को बेहतर बनाए। सोचिए उस आदमी का क्या हाल होगा जो सिरे से अल्लाह के सिवा किसी और के लिए अमल कर रहा है। वो अल्लाह के लिए कर रहा था, अच्छा बनाया किसी और के लिए। उस आदमी का क्या हाल होगा जो शुरू से लेकर आखिर तक पूरी नेकी किसी और के लिए करे। इससे ज्यादा आदमी खतरा किसको हो सकता है। ये दज्जाल से बढ़कर भी खतरा है। इमाम इब्ने माजा ने इसको रिवायत किया है। अबू दर्र रज़ी अल्लाहु अन्हु कहते हैं, अब एक चीज इसमें यह भी है कि एक आदमी अल्लाह के लिए नेकी करता है लेकिन वो नेकी उसकी नियत नहीं थी। रात में उठा और तहज्जुद पढ़ रहा था, किसी की आंख खुल गई उसने देख लिया, इसकी कोई नियत नहीं थी लोगों को दिखाने के लिए, इसकी कोई नियत नहीं थी लोगों से तारीफ पाने की, रात के अंधेरे में जाके सदका किसी को दे रहा था, लोगों ने देख लिया, अच्छा फलां साहब सदका कर रहे हैं, और उसने सारे लोगों को बता दिया। कभी ऐसा होता है कि एक आदमी नेकी करता है इखलास के साथ लेकिन उसकी नेकी उसके इरादे के बगैर, उसकी पसंद और चाहत के बगैर लोगों में आम हो जाती है। क्या इससे भी अमल बर्बाद होता है और क्या ये रिया शुमार होता है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी अबू दर्र रज़ी अल्लाहु अन्हु कहते हैं, क़ीला लिरसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया, अरअयता अर्रजुल यअमलुल अमल मिनल खैर, एक आदमी नेकियों में से कोई नेकी, भलाई के कामों में से कोई भलाई करता है, ऐ अल्लाह के रसूल जरा उसके बारे में बताइए, वयहमदुहु अन्नास अलैह, और उस नेकी पर लोग उसकी तारीफ करते हैं। उसने लोगों की तारीफ के लिए नेकी नहीं की, उसने नेकी अल्लाह के लिए की, लेकिन उसकी नेकी की वजह से लोग उसकी तारीफ करते हैं, तो इसका क्या है? आपकी क्या राय है? आपका इस आदमी के बारे में क्या कहना है कि जो आदमी नेकी करके दुनिया में लोग उसकी तारीफ करते हैं? आपने फरमाया, तिलका आजिलु बुश्रल मोमिन, कहा ये मोमिन के लिए दुनिया ही में अल्लाह की तरफ से खुशखबरी है। ये मोमिन के लिए दुनिया में अल्लाह की तरफ से खुशखबरी है कि बंदे उसकी उस नेकी पर तारीफ करते हैं। लेकिन ये रिया नहीं। हाँ, अब बंदे जब तारीफ कर रहे हैं, अब इस तारीफ पर अब उसके दिल में आ जाए कि मैं आइंदा नेकी करूंगा तो लोगों के लिए करूंगा, अब ये बर्बाद हो गया, या उस तारीफ पर राजी हो जाए और अपने आप को उस तारीफ की बुनियाद पर अच्छा आदमी मानने लगे, इस आदमी के दिल में भी बिगाड़ पैदा हो, लेकिन उसकी नेकी बर्बाद नहीं होगी। क्यों? इसलिए कि उसने नेकी शुरू से आखिर तक अल्लाह के लिए की है, अमल खत्म, अल्लाह के पास रिकॉर्ड हो गया। तो ये भी चीज है कि बाज़ औक़ात आप देखिए बड़े बड़े उलमा हैं, इमाम बुखारी हैं, सहाबा हैं, ताबईन हैं, तबा ताबईन हैं, और इमाम अहमद इब्ने हंबल और बड़े बड़े आइम्मा गुजरे हैं, या दुनिया में बड़े बड़े सखी कल भी थे आज भी हैं। अब वो दीन का जो खैर का काम करते हैं छुप छुपा के तो नहीं कर सकते हैं, बाद औकात उनकी नेकियां आम होती हैं, वो नेकियां ऐसी होती हैं जो खुल के लोगों के सामने आती हैं और उन नेकियों की बुनियाद पर लोग उनकी तारीफ करते हैं। तो क्या तारीफ बुरी चीज है? उनकी नीयत उसमें अगर नहीं है तो उनकी नेकी बर्बाद नहीं होगी, बल्कि ये नूर नाला नूर, उसने अल्लाह के लिए अमल किया और अल्लाह ने दुनिया में उसका जिक्र खैर आम किया। लेकिन ये बड़ा खतरनाक मामला है कि एक आदमी की तारीफ हो और उसकी बुनियाद पर वो राजी हो और उसका दिल उस तारीफ से जुड़ जाए और आइंदा नेकियां अपने रेपुटेशन को मेंटेन करने के लिए। हाँ, कभी ऐसा भी होता है, एक आदमी सखी है मसलन, वो हर जुमा को जाता है मस्जिद में, जितने फकीर बैठे हैं सबको देता जाता है, अच्छी बात है। अब किसी ने कहा कि बहुत आदमी सखी है, हर जुमा को आता है फकरा को देता है, अब इसको मालूम पड़ा लोगों में मेरा नाम फेमस हो गया, जुमा वाले हजरत, ये जुमा को बराबर फकरा को देते हैं, आप क्यों दे रहे हैं?
अब इधर अब अगर मैंने नहीं दिया तो लोग बोलेंगे छोड़ दिया इसे, नाम खराब होगा। तो अब अपने नाम को बाकी रखने के लिए वो नेकी कर रहा है, वो नेकी बर्बाद है, पिछली कबूल है। अब क्यों? अपनी इज्जत को बाकी रखने के लिए, अपना मकाम बाकी रखने के लिए वो अभी नेकी कर रहा है, अब नहीं, अब अल्लाह के लिए नहीं है। इतना बारीक मामला है कि अगर आदमी ध्यान न दे तो एक्सीडेंट हो सकता है। गाड़ी चलाने वाला उसको हाईवे पे क्या करना पड़ता है, बराबर थोड़ी देर के लिए जरा सा उसने झपकी गया, एक्सीडेंट हो सकता है। हाईवे के लिए गाड़ियां बहुत है, आदमी जरा सा गफलत में आ जाए उसकी नेकी बर्बाद हो सकती है। आदमी को अपने दिल का जायजा सबसे ज्यादा लेना चाहिए, आदमी की निगाह हमेशा अपने दिल पर रहना चाहिए कि दिल मखलूक की तरफ है या खालिक की तरफ है, दिल मखलूक की तरफ है या खालिक की तरफ है। तो यहां पे मालूम हुआ कि अगर नेकियों पर तारीफ दुनिया में लोग करते हैं लेकिन इसकी चाहत नहीं है तो इस पर उसका कोई मुआवजा नहीं होगा, लोगों की तारीफ इसका उससे क्या लेना देना। बाद औकात जिंदगी में तारीफ होती, बाद औकात मरने के बाद होती है। रियाकारी के अलामात क्या है, आदमी अपना जायजा ले, कैसे मालूम पड़ेगा मेरे अंदर रिया है कि नहीं, इसलिए कि मेजॉरिटी आप देखिए, मेजॉरिटी मैं रियाकार नहीं हूं, मैं अल्लाह के लिए करता हूं, ठीक है। अपना जायजा कैसे ले कि हम बीमार हैं कि नहीं, अली ने अभी तालिब रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं लिल मुराई सलातु अलामात, रियाकार की तीन अलामतें हैं। एक आदमी रियाकार है दिखावे के लिए अमल करता है, तीन अलामतें उसकी हैं, अगर ये उसमें है या उनमें से एक है वो रियाकार है। हम अपना जायजा लें। नंबर एक, यक्सिलु इदा काना वहदहु व यंशितु इदा काना फिन नास, कहते हैं नंबर एक क्या है, अकेला हो तो नेकी करने में सुस्ती करता है। नंबर दो, और लोगों के बीच में हो तो उसके अंदर फुर्ती आ जाती नेकी करने के लिए। तन्हाई में नमाज पढ़ता है किसी तरह से मुख्तसर छोटी मोटी पढ़ के खत्म, हाँ लोग देख रहे हैं, एकदम सुकून वाली लंबी नमाज, तो अमल में जान आ जाती है जब लोग देख रहे हैं, और अमल सुस्ती वाला होता है जब तन्हा है। ये अलामत अगर किसी में दोनों चीजें हैं ये रियाकार है। क्यों? इसलिए कि अकेले में अल्लाह देख रहा है तो अल्लाह देख रहा है के लिए अमल कैसा है और लोग देख रहे हैं उनके लिए अमल कैसा है, तो तेरी नियत अल्लाह की बजाय लोगों के लिए है। एक आदमी मसलन तन्हाई में देता है, एक रुपया देता फकीर को, अब कोई देख रहे हैं लोग उसको देखें कितने देती है, तो बड़ी नोट 100 की नोट निकाल के दे रहा है, ले तो भी खुश रहे। क्यों? इसलिए कि लोग देख रहे हैं। तन्हाई में अमल कच्चा और लोगों के सामने अमल एकदम आला ऊंचा बेहतर, रियाकार है, ये अल्लाह के लिए नहीं कर रहा है, ये लोगों के लिए कर रहा है। और कहते हैं कि वो यजीद फिल अमल इदा उस्मी अलै व यनक्स इदा दुम बिही, और कहते हैं कि जब लोग और आदमी अगर ऐसा है कि लोग तारीफ करें तो अमल बढ़ा देता है और लोग मजम्मत करें तो अमल घटा देता है, रियाकार है, अल्लाह के लिए नहीं करते। बात क्या होता है, कर रहा लोग कदर ही नहीं कर रहे फिर तो छुट्टी, तो लोगों के लिए अमल कर रहा था तो किसके लिए कर रहा, अगर अल्लाह के लिए कर रहा था तो 950 साल के बाद भी हिम्मत नहीं हारेगा। नूह अलैहि सलाम कितने साल दा होती है, क्या बोले नहीं मान रहे नहीं मान रहे जान छोड़ दो, उनके लिए अमल किए, किसके लिए अमल किए, रब्बी इन्नी दाउतु कौमी लैलन व नहार, ऐ अल्लाह मैंने अपनी कौम को रात दिन दाउत, किससे कह रहे हैं अल्लाह से। तो अमल जब आदमी अल्लाह के लिए करता है तो लोग तारीफ करें या लोग उसकी बुराई करें कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि तुम्हारे लिए तो कर रहा ही, लोगों के लिए कर रहा है नहीं। लेकिन एक आदमी सदका कर रहा है, हज कर रहा है, दीन का काम कर रहा है और नेकियां कर रहा है, तिलावत कर रहा है, जिक्र कर रहा है, नमाजें पढ़ रहा है, पूरी कौम मेरी तारीफ करने कोई तैयार नहीं, एक आदमी भी अप्रिसिएशन के दो अल्फाज न फेसबुक पे व्हाट्सएप पे न मिलके न पीछे न सामने, क्या कौम है, उसको रिकॉग्नाइज ही नहीं कर रही, कोई अप्रिसिएशन ही नहीं, जाने दो छोड़ दिया। लोग तारीफ करें तो अमल बढ़ाता है और लोग बुराई करें तो अमल छोड़ देता है। तो लोगों की बुराई से अमल छोड़ना क्यों,
लोग सवाब दे रहे थे, अजर दे रहे थे, इनाम दे रहे थे, जन्नत देने वाले हैं। लोग अगर तेरी बुराई करें और तू नेकी कर रहा है, क्या लोगों की बुराई करने से, लोगों की मजम्मत करने से तेरी नेकी बर्बाद होगी? नहीं। अंबिया के साथ एक आदमी भी नहीं, लेकिन वो काम करते रहे। लोग पागल कह रहे हैं, मजनून कह रहे हैं, शायर कह रहे हैं, झूठा कह रहे हैं, बुरा कह रहे हैं, गुमराह कह रहे हैं, और जिन हुआ जिनका असर है कह रहे हैं, काहिन कह रहे हैं, जादूगर कह रहे हैं, धोखेबाज कह रहे हैं। अंबिया को क्या नहीं बोल रहे, वो भलाई का काम कर रहे हैं, लोगों को बुरा बोल रहे हैं। अंबिया छोड़े काम नहीं, छोड़े क्यों? लोगों के लिए कर रही, लोगों के लिए नहीं कर रहे, अल्लाह के लिए कर रहे। जब आदमी अल्लाह के लिए अमल करता है तो उसके लिए लोगों की तारीफ और लोगों की मजम्मत का फर्क नहीं पड़ता है, उसकी नेकी पे फर्क नहीं पड़ता है। ठीक है, लोग अगर एक आदमी भलाई का काम कर रहा है, लोग उसको बुरा कहे, दुख होना एक इंसानी फितरत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी दुख होता था, लेकिन क्या आपने उनकी वजह से काम किया या छोड़ा? नहीं। एक आदमी अल्लाह के लिए जब अमल करता है, उसको लोगों की तारीफ और लोगों की मजम्मत दोनों से फर्क नहीं पड़ता, उसकी नेकी पर। हाँ, उसके दिल पर फर्क पड़ सकता है, दुख हो सकता है, खुशी हो सकती है, लेकिन उसकी नेकी पर फर्क नहीं पड़ता है। अगर नेकी पर फर्क पड़ रहा है तो यह आदमी अल्लाह के लिए नहीं कर रहा था। अगर अल्लाह के लिए कर रहा था, कल भी अल्लाह के लिए कर रहा था, अगर कल भी अल्लाह दे रहा था, आज भी देगा, तो क्यों नेकी छोड़ा? लोगों की वजह से, तो तू लोगों के लिए कर रहा था। लिहाजा अली ने अभी तालिब रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि रियाकार की अलामात में से एक अलामत यह है कि यजीदु फिल अमल इज़ा उस्नि अलैह, कि जब उसकी तारीफ की जाए तो अमल बढ़ा देता है, क्योंकि और तारीफ मिलेगी। अगर नेकी ज्यादा करेगा तो और तारीफ मिलेगी। मसलन सदका किया, क्या सफी आदमी, जबरदस्त आदमी है, माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, अब क्या कर रहा? अच्छा, और क्यों? और तारीफ होगी। एक हार नहीं, दो हार आएंगे गले के अंदर। तो अब ऐसा आदमी क्या है, लोगों की तारीफ के लिए अमल, और अगर मजम्मत हो या तारीफ ना हो, अमल छोड़ देता है, कुछ भी आदमी नहीं आ रहा है, ये आदमी लोगों के लिए अमल कर रहा है, अल्लाह के लिए नहीं। अब अपने दिलों का हम जायजा लें कि हमारा हाल क्या है। आइए देखते हैं रिया की बुराई क्या है, इसकी क्या नुकसान है। नंबर एक, रिया से अमल बर्बाद हो जाता है। पहली चीज, कितनी भी बड़ी नेकी हो, अमल बर्बाद हो जाता है। अगर आदमी लंबी से लंबी नमाज पढ़े, हज करें, उमरा करें, सदका करें, या कुरान की तिलावत करें, जिक्र करें, लोगों के काम आए, कुछ भी करें, अमल बर्बाद है। क्यों? लोगों की तारीफ के लिए किया था। तो अल्लाह के यहाँ कुछ नहीं, अल्लाह के यहाँ कुछ नहीं। इससे ज्यादा हसरत इंसान के लिए क्या हो सकती है कि अल्लाह के पास कुछ भी नहीं। आखिरत में जब जाके सबसे ज्यादा मोहताज इंसान होगा, नहीं मिलेगा उसको कुछ भी नहीं। एक आदमी बैंक में पैसा डाल रहा और अचानक जाके चेक किया तो अकाउंट में कुछ भी नहीं, आदमी पे क्या गुजरेगी? मेरे अकाउंट में कुछ भी नहीं, मैं इतना पैसा डाला कहां गया? आदमी साहब आया ही नहीं, तुम्हारा पैसा आया ही नहीं, मैं डाल रहा था काम में, फुला को देके भेजता था, भर के बेटा पैसा हमारे पास आया ही नहीं, जीरो, तुम्हारे अकाउंट में कुछ भी नहीं है। मैंने बुढ़ापे के लिए संभाला इतना, मेरे बुढ़ापे में काम आएगा, इतने लाख है, नहीं साहब कुछ भी नहीं, आपको देखो अकाउंट कभी पैसा आएगा नहीं इसके अंदर। अफसोस हो रहा है कि तेरी कोई नेकी हम तक आई, क्यों? वो हमारे लिए थी, तेरा एड्रेस गलत था, इसके लिए किया तू, लोगों के लिए उधर गई वो, हमारे पास नहीं। अल्लाह की तरफ अगर नेकी थी, अल्लाह के लिए थी तो अल्लाह के पास, बंदों के लिए थी वो गई बंदों के पास, अल्लाह के पास नहीं। एक साथ दो जगह एक चीज जाती नहीं, या तो अल्लाह के पास गई या तो बंदों के पास गई। कहां भेजा? जहां नियत किया वहां भेजा। अगर अल्लाह के पास तुझको चाहिए, अल्लाह के पास भेज। अगर बंदों से चाहिए, बंदों के लिए तेरी मर्जी, लेकिन आखिरत में काम आएगी नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها
او الى امراه يتزوجها فهجرته الى ما هاجر اليه. اعمال کا مدار نیتوں پر ہے اور ہر ایک وہی پائے گا جس کی اس نے نیت کی. تو جس کی نیت, جس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کی طرف تھی, واقعی اس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہے, اور جس کی ہجرت دنیا کی طرف تھی کہ حاصل کرے یا عورت کی طرف تھی کہ اسے نکاح کرے, اس کی ہجرت اسی چیز کی طرف ہے جس کی طرف اس نے ہجرت کی ہے, نہیں ملے گا. وَلِكُلِّ امْرِئٍ مَا نَوَىٰ, ہر ایک وہی پائے گا جس کی اس نے نیت کی ہے. تیری نیت اللہ ہے, اللہ ملے گا. مخلوق ہے, گارنٹی بھی نہیں اس کی. کتنے لوگ مخلوق کے لیے عمل کرتے لیکن مخلوق کی رضا, مخلوق کی ثنا نہیں ملتی. دیکھیے, مخلوق کے لیے عمل کر کے مخلوق نہیں ملتی, ایسا ہوتا. اللہ کے لیے عمل کر کے اللہ نہیں ملتا, ایسا کبھی نہیں ہوتا. تو چانسز پانے کے زیادہ کہاں ہیں؟ آدمی کو یہ بھی عقل مندی کرنا چاہیے کہ اللہ کے لیے کیا ہوا عمل ضائع نہیں ہوتا. مخلوق کے لیے بعض اوقات مخلوق کو خوش کرنے کے لیے کرتا, مخلوق خوش نہیں بھی ہوتی, ایسا بھی ہوتا, لیکن اللہ کبھی ناخوش نہیں ہوتا. اللہ کے لیے جب کیا جائے اللہ راضی ہوتا ہے. تو کیوں نہ انسان اللہ کو چنے مخلوق کی بجائے. تو نمبر ایک, نیکی ریا کی وجہ سے برباد ہوتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ابو امام کہتے ہیں, جاء رجل الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک آدمی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے کہا, فقال ارأیت رجلا غزا, اللہ کے رسول ایک آدمی وہ دین کے لیے ہونے والی جنگ غزوہ اس میں لڑا, یلتمس الاجر والذکر, اور لڑنے میں اس کی نیت کیا تھی, دو چیزیں مل جائیں, نمبر ایک الاجر والذکر, نمبر ایک اس کو اجر بھی ملے اور اس کو کیا ملے, اس کا نام بھی ہو, اس کا چرچا ہو. تو وہ اجر بھی چاہتا ہے اور چرچا بھی اس کا ہونا چاہیے. کیا بہادر آدمی, کیا لڑا اللہ کے لیے, اللہ کے دین کے خاطر کیا زبردست لڑا. اجر بھی اللہ سے چاہیے اور لوگوں میں چرچا بھی اس کا ہونا چاہیے. اللہ کے رسول کیا ملے گا اس کو, اس کو کیا ملے گا؟ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, لا شیء له, کچھ نہیں اس کے لیے. اللہ کے پاس اس کے لیے کچھ نہیں ہے, لا شیء له. فاعادها ثلاث مرات, اس آدمی نے سیم سوال تین بار دہرایا, ویقول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, لا شیء له. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بار بار جواب میں کہتے, کچھ نہیں ہے اس کے لیے, اس کے لیے کچھ نہیں ہے اللہ کے پاس. ثم قال, ان اللہ عز وجل لا يقبل من العمل الا ما كان له خالصا وابتغي به وجهه. کا یاد رکھو, اللہ تعالی اسی عمل کو قبول کرتا ہے جو خالص اللہ کے لیے ہو, جس میں اللہ کی رضا مطلوب ہو, اللہ کے دیدار کی خاطر عمل کیا گیا, اللہ کو پانے کے لیے عمل کیا گیا, وہی عمل اللہ قبول کرتا ہے. ورنہ کرتا ہی ہوتا ہی تھوڑا نہیں, تھوڑا نہیں, نہیں زیادہ نہیں, تھوڑے سے نہیں, کچھ بھی نہیں, زیرو, اللہ قبول ہی نہیں کرتا. تھوڑا سا بھی حصہ اگر عمل کا مخلوق کے لیے ہو, اللہ پورا عمل چھوڑ دیتا ہے. کیا فائدہ, کیوں کرے آدمی مخلوق کے لیے عمل, کیا ملتا اس کو, نیکی برباد ہوتی اس کی. تو اللہ تعالیٰ وہی قبول کرتا ہے, اللہ طیب ہے اور طیب قبول کرتا ہے, ظاہراً و باطناً. طیب کون سا عمل ہے, جو خالص اللہ کے لیے ہو, سنت کے مطابق ہو. اگر یہ دو شرطیں نہیں ہیں, وہ طیب نہیں, وہ خبیث ہے, اللہ خبیث کو قبول نہیں کرتا ہے. ان اللہ طیب لا يقبل الا طیبا, اللہ پاک ہے اور پاک ہی کو قبول کرتا ہے, گھٹیا قبول نہیں کرتا ہے. جو عمل اللہ کے لیے نہ ہو, اللہ کی نگاہ میں عمل گھٹیا ہے, وہ خراب ہے, خبیث ہے, اللہ اس کو قبول نہیں کرتا ہے. مومن ایک عمل بھی کرے تو اللہ کی نگاہ ہے, اور یہ دنیا کی جنت ہے. ایک آدمی کو اس چیز کی توفیق مل جانا کہ وہ ہر ہر نیکی کے پہلے نیت اپنی صحیح کر لے اور اللہ کے لیے عمل کرے, یہ جو سکون انسان کو دیتا ہے, وہ دنیا کے خزانے, دنیا کی ساری چیزیں انسان کو نہیں دے سکتی ہیں. انسان سب چیز مل کے کیا چاہیے اینڈ میں, سکون. ریا سکون نہیں دیتی ہے. کیوں؟ مخلوق کی چاہت, مخلوق کی رضا نہیں ملتی. کوئی دنیا کا آدمی آج تک دیکھے آپ ایسا, سب لوگ اس سے راضی نہیں ہوتا. گھر والوں کو کر کے دیکھو, پہلے
बार बार इस बात की चीज नहीं होगी रुका से। इमाम शाफी रहमतुल्लाह बहुत बड़े फकीह और बहुत अकलमंद इंसान थे। इमाम शाफी रहमतुल्लाह फरमाते हैं रिदा नास गायतुन ला तुद्रक, लोगों को राजी करना एक ऐसा मकसद है जो कभी पूरा नहीं होता, लेकिन रिदा अल्लाह अल्लाह को राजी करना इतना आसान है। आदमी खाना खाया अल्हम्दुलिल्लाह बोला अल्लाह राजी हो जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल्लाह ताला बंदे से इस पर भी राजी होता है कि वो खाए तो अल्हम्दुलिल्लाह कहे पिए तो अल्हम्दुलिल्लाह, इतने भी अल्लाह राजी हो जाता है। आप मखलूक पे कितना भी एहसान करो, औलाद से लेके आप रिश्तेदारों से, आप देखो आदमी कितना करता है फिर भी आप पूरी दीवार पेंट कर दो फ्री में किसी की, पूरी दीवार आप पेंट कर दो बगैर किसी ने इससे पैसा लिए, साहब मैं करता आपका, वो आएगा कैसा है ठीक है वहां कम है तो वहां एक हाथ और मार, वो ये नहीं देखता इतना सब उसने किया, क्या देखता वहां कम रह गया। मखलूक ये देखती है कि कहां कमी रह गई, अल्लाह देखता है कि बंदे ने कितना इखलास के साथ अमल किया, चाहे उससे थोड़ी बहुत कमी रह गई अल्लाह ताला उसकी भरपाई करता है। तो ये अल्लाह है, क्यों ना हम अल्लाह की हिम्मत करें, क्यों ना हम अपनी नेकियों को बर्बाद होने से बचाएं। हर नेकी आदमी सुभान अल्लाह बोले अल्लाह के लिए, मखलूक के लिए नहीं। आप एक पारा मत पढ़ो, आप एक आयत पढ़ो अल्लाह के लिए, क्यों नहीं। एक हर पर एक नेकी, एक नेकी का बदला 10 गुना है। थोड़ा आदमी करे अल्लाह के लिए, आप हजार रुपये मत दो, एक रुपया फकीर को दो अल्लाह के लिए, क्यों नहीं। आप रात भर मत जागो, रात में 2 रकअत सिर्फ अल्लाह के लिए, क्यों नहीं। क्या नहीं कर सकता आदमी, थोड़ा अमल अल्लाह के लिए करना ये नजात का सबब है, ज्यादा अमल गैर अल्लाह के लिए करना ये हलाकत का यकीनी सबब है। आदमी अल्लाह के लिए करने वाला बने। सहाबा की सिफात में से एक बहुत बड़ी सिफत ये थी कि वो अल्लाह के लिए करते थे। अल्लाह ने कुरान करीम में तौरात में भी उनका जिक्र किया, इस यही सिफत बयान की कि वो अल्लाह के लिए अमल करने वाले हैं। तो ये चीज पहली चीज ये कि रिया अमल को बर्बाद करती है और आदमी को कुछ नहीं मिलता सारी रात। नंबर 2, रिया सिर्फ रिया नहीं है, रिया शिर्क है, शिर्क है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अश्शिर्कुल खफी अन यअमल अर्रजुलु लिमकान अर्रजुल, शिर्क खफी है कि एक आदमी अमल करे दूसरे आदमी के पास मकाम बनाने के लिए, उसके दिल में अपना मकाम बन जाए, किसी और की निगाह में मकाम पाने के लिए अमल करना, ये क्या है, ये शिर्क खफी, शिर्क कहा गया है इसको। क्यों हम किसी के पास मकाम बनाए भाई, अल्लाह के पास मौका तो यहाँ वहां क्यों बनाए, बादशाह के पास मकाम है, फकीरों के पास मकाम बनाए नहीं, वहां मौका है उसको हम इस्तेमाल करें, अपनी जिंदगी को बर्बाद न करें। इसी तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इन्ना अख्वफ मा अखाफु अलैकुम अश्शिर्कुल अस्गर, सबसे ज्यादा मुझे जिस चीज का तुम पे डर है वो छोटा शिर्क है। सहाबा ने पूछा वमा अश्शिर्कुल अस्गर या रसूलल्लाह, कहा अल्लाह के रसूल शिर्क अस्गर क्या है, कहा अर्रिया दिखावे के लिए अमल करना, लोगों को दिखाने की नीयत से अमल करना। यकूलुल्लाहु अज़्ज़ा वजल इदा जज़ा अन्नास बिअमालिहिम, कयामत के दिन जब अल्लाह ताला बंदों को उनकी नेकियों का बदला देगा उस वक्त में अल्लाह ताला फरमाएगा इधहबू इधहबू जाओ इधहबू इलल्लज़ीना कुंतुम तुराऊना फिद दुनिया, जाओ उनके पास, दुनिया में जिनको दिखाने के लिए अमल करते थे आज उनके पास जाओ, जाओ उनके पास, फंदुरु जाओ देखो हल तजिदून इंदहुम जज़ा, जाओ देखो उनके पास तुमको कुछ बदला मिलता है कि नहीं मिलता है, जाओ उनसे ले, मेरे पास लेने के लिए आए हो नहीं, जिनको दिखाने के लिए दुनिया में अमल किया है उनके पास जाओ और उन्हीं से देखो वो तुमको आज कुछ बदला देते कि नहीं देते, जन्नत देते हैं, आमाल में नेकियां देते हैं, नेमत अता करते हैं, क्या देंगे आज तुमको, खुद मोहताज। तो कयामत के दिन अल्लाह ताला उन लोगों के पास भेजेगा रियाकारों को जिन लोगों के लिए उन्होंने अमल किया, जाओ उनसे लो, उनसे जाके ले लो। क्या गुजरेगी आदमी के ऊपर जब अल्लाह ताला का मेरे पास नहीं, जिसके लिए किया था उसी से जाके ले ले।
उसी को रब बनाया था, उसी को माबूद बनाया था, उसी के लिए नेकियां की थी, उससे जाके ले, उसी से जाके अपनी नेकी का बदला ले ले। और उस आदमी का क्या हाल होगा कि जो आदमी नेकियां किया बहुत ज्यादा नहीं किया, फराइज पूरे किया ना, बहुत नहीं किया, थोड़ा बहुत किया, लेकिन अल्लाह के लिए किया, और अल्लाह के हाँ उसका इस्तकबाल हो और इज्जत के साथ उसको जन्नत में दाखिल कर दिया जाए। तो मुझे कौन है कि थोड़ा करता था लेकिन जो भी करता था अल्लाह के लिए करता था, इज्जत है। हम अपनी नेकियां अल्लाह के लिए करने वाले बने। तो कयामत के दिन आदमी को उसकी नेकी का अजर तभी मिलेगा जब उसने अल्लाह के लिए किया है। नंबर तीन, रियाकारी मुनाफिकीन के अलामत में से है। रियाकारी किसकी अलामत है? मुनाफिकीन की। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, इन्नल मुनाफिकीन युखादिउन अल्लाह व हुवा खादिउहुम व इदा कामू इलस सलाति कामू कुसाला युराउन अन्नास व ला यज़कुरून अल्लाह इल्ला क़लीला। मुनाफिकीन अपने गुमान में अल्लाह के साथ धोखेबाजी करते हैं। इन المنافقین یخادعون الله وهو ظاهر میں ایمان اور باطن میں کفر، یہ اللہ کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وہی آدمی کرتا ہے کہ دھوکہ دینا چاہتا ہے، ظاہر میں کچھ باطن میں کچھ، کیا یہ نہیں جانتے کہ اللہ ان کے دلوں کا بھی حال جانتا ہے کہ یہ اندر کافر ہے ظاہر میں مومن ہے؟ کیا اللہ کو نہیں معلوم؟ کیا یہ سمجھتے کہ اللہ سے چھپا پائیں گے؟ ان المنافقین یخادعون الله وهو خادعهم، حالانکہ اللہ ہی ان کو دھوکے میں رکھے ہوئے ہیں، उन्हें अपने इस अमल का, इस जहालत का एहसास नहीं है। अल्लाह ने उनको गफलत में डाल रखा है। इंसान अल्लाह के साथ और अहले ईमान के साथ मकर फरेब करे और उसको एहसास ना हो कि मैं अपनी तबाही का काम कर रहा हूं, इससे ज्यादा नादान आदमी कौन होगा। वहु खालियो वह इदा काम इला सलात काम कुसाला, नमाज के लिए खड़े होते हैं तो बोझल बने, जी नहीं चाहता है किसी तरह से नमाज के लिए उठते हैं, एक बोझ है उतार के फेंक दो। कोई लकाम हो या सलात लकाम को सला युराउन अन्नास, उठते भी हैं तो लोगों को दिखाने के लिए, न सिर्फ नमाज में बल्कि उलमा ने कहा बाकी नेकियों में भी इनका यही हाल है, लोगों को दिखाने के लिए नेकी करते हैं। युराउन अन्नास वला यज़कुरून अल्लाह इल्ला क़लीला, और अपनी नमाजों में अल्लाह को नहीं के बराबर याद करते, नहीं के बराबर याद करते हैं। याद करना तो याद करना, ख्याल आ गया अल्लाह का आ गया, वो ना नमाजों में अल्लाह की याद करते हैं। नंबर एक, बोझल बन के नेकी करना। दो, लोगों को दिखावा करके नेकी करना। तीन, नेकी में दिल अल्लाह की तरफ ना हो, अल्लाह की याद ना हो, न अजर के तलब के एतबार से, न अल्लाह रब्बुल आलमीन की रिदा के एतबार से। ये सारी सिफात किनकी है? मुनाफिकीन। मोमिन कैसा होता है? वो नेकी करता है अपनी सादत समझ के, आखिरत की निजात के लिए। वो नेकी करता है कि अल्लाह मुझको देखे, अल्लाह को मैं अपनी नेकी दिखाऊं। वो नेकी करता है अल्लाह की याद के साथ, मालूम नहीं अल्लाह कबूल करेगा कि नहीं करेगा, इस उम्मीद के साथ कि मेरी नेकी को अल्लाह कबूल करेगा, इस खौफ के साथ कि कहीं कोई कमी तो नहीं रहेगी कि अल्लाह रद्द करते हैं, उम्मीद और खौफ के साथ नेकी। अल्लाह को पुकारते हैं अल्लाह के नेक बंदे कैसे? रग़बत और खौफ के साथ, उम्मीद और खौफ के साथ। तो मुनाफिकीन की सिफात में इसको बयान किया गया है। इसी तरह से रियाकार के लिए बर्बादी की वईद है कि बर्बाद होगा। अल्लाह ने फरमाया, फवैलुल लिलमुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून अल्लज़ीना हुम युराऊन। बर्बादी उन नमाजियों के लिए जो अपनी नमाजों के बारे में लापरवाह हैं, ये वो लोग हैं जो दिखावा करते हैं। दो बातें अल्लाह ने बयान की, नंबर एक, नमाज पढ़ने वाले लेकिन क्या नमाज के बारे में लापरवाह हैं, वक्त को बर्बाद करके पढ़ते हैं। हदीस में जैसे आया कि ये मुनाफिक की नमाज है, बैठा सूरज को तकता रहता है, यहाँ तक कि सूरज जब शैतान के दोनों सींगों के दरमियान गुरूब के करीब पहुंच जाता है, उड़ता और कौवे की तरह चार ठोंक लगा देता है, चार रकतें पढ़ता है, ऐसी एकदम कौवा जैसे ठोंक लगाता है, झटके वाली नमाज, जल्दी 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 नमाज पढ़ के अपने दिल को तस्कीन देता, मैं कर लिया। तो इसकी नमाज है मुनाफिक की नमाज है।
ولا يذكرون الله الا قليلا، اللہ کو نہیں یاد کرتا مگر بہت ہوا ہے. جیسے کوئی آدمی آپ سے پانی مانگے، آپ اس کو گلاس کی بجائے چمچہ بھر پانی دے دیں، کیونکہ پانی تو پانی، پانی مانگا پانی دیا، پیو پیاس بجھے گی، کچھ فائدہ نہیں اس کا. پی کے بھی واقعی جس مقصد کے لیے پیا تھا وہ مقصد پورا نہیں ہوا. تو اللہ کی یاد اتنی کم کہ جس کا کچھ فائدہ نہیں تیری زندگی میں، جو نہ تیرے ایمان میں ترقی لائے، نہ تیرے اعمال میں خیر لائے، نہ تیرے دل کو تسکین دے، ایسی یاد کس کام کی. وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا، اللہ کو نہیں کے برابر یاد کرتے، بہت ہوتا. تو کہا کہ یہ منافق کی نماز ہے. تو اس طرح سے کہا بربادی ہے نمازیوں کے لیے جو اپنی نمازوں کے بارے میں لاپرواہ ہے، یعنی ان کے اوقات ضائع کرتے ہیں. الذین هم یراؤون، کون لوگ ہیں یہ؟ جو دکھاوا کرتے ہیں. دکھاوا کرنے والوں کے لیے بربادی ہے. نماز جیسا عظیم شان کام بھی کرنے والا آدمی اگر دکھاوے کے ساتھ کرے اس کے لیے بربادی کیوں نہیں ہے، اس کے لیے تباہی اور بربادی ہے آخرت میں. فضیل بن عیاض کہتے ہیں کانوا یراؤون بما یعملون وصاروا الیوم یراؤون بما لا یعملون، کہتے ہیں کہ اس زمانے میں منافقین وہ تھے کہ جو عمل کرتے تھے اس کو دکھاتے تھے، آج حال یہ ہو چکا ہے کہ جو عمل نہیں کیا ہے اس کو بھی دکھا رہے ہیں. آج ہمارے اپنے دور میں آپ دیکھیں فیس بک کے اوپر آپ دیکھیں گے آدمی جو واقعی نہیں ہے اپنے آپ کو ایسا پیش کر رہا ہے، آدمی جو حقیقت میں نہیں ہے اپنے آپ کو وہ پیش کر رہا ہے فیس بک پہ، واٹس ایپ پہ اور جو بھی سوشل میڈیا ہے اس کے اوپر، کہ آدمی نہیں کر کے بھی لوگوں کی تعریف لے رہا ہے اس چیز پر جو اس نے نہیں کیا ہے، جو وہ نہیں ہے حقیقت میں. وہ لوگ کم سے کم عمل کر کے ریاکاری کرتے تھے، دکھاوا کرتے تھے، آج یہ ہو چکا ہے کہ آدمی عمل بھی نہیں کر رہا ہے لیکن تعریف چاہتا ہے. یریدون ان یحمدوا بما لم یعملوا، کہ وہ چاہتے ہیں کہ ان کی اس چیز پر تعریف کی جائے جس پر جو عمل انہوں نے کیا نہیں. مثلا آدمی رات کو اٹھے اور رات پر واٹس ایپ اور فیس بک چیک کرتا رہے اور دن میں اس کو نیند آ رہی ہے، لیٹا رہے، کوئی آدمی اس کو اٹھا کے کہہ رہا شاید رات میں تہجد پڑیا، اب آدمی کیا کر رہا ہے؟ نہ ہاں بول رہا ہے نہ کیوں؟ بھئی مفت میں تعریف مل گئی تو کیوں آدمی انکار کرے اس کا؟ سلف ایسے نہیں تھے. سلف میں سے ایک کو رات میں کسی نے کہا کہ میں نے دیکھا کو کب دیکھا، میں نے تارا ٹوٹا میں نے دیکھا اس کو، کہا اچھا تم نماز پڑھ رہے تھے؟ نہیں، بچھو نے ڈنگ مارا تو اسی کی تکلیف میں رات بھر نہیں ہے. وہ اپنی یعنی جھوٹی تعریف پر کبھی راضی نہیں ہوتے کہ میں نے جو عمل نہیں کیا اس پہ میری تعریف نہیں ہونا چاہیے، بلکہ کہا ایسا نہیں تھا بلکہ ایسا تھی. لیکن آج آپ دیکھیں کہ ایک آدمی ہے اگر اس نے نیکی نہیں کی ہے اس پر اس کی تعریف ہو وہ انکار نہیں کرتا، کیوں؟ مفت میں آ رہا تو آنے تو لگے، کسی کا کیا نقصان اس کے اندر؟ یہ بیماری ہے، یہ اس بات کی علامت ہے کہ تیرا دل مخلوق کی تعریف چاہتا ہے، مخلوق کی تعریف چاہتا ہے، یہ اچھی چیز نہیں ہے. سلف تعریف سے بھاگتے تھے، ہم لوگ تعریف کی طرف بھاگتے ہیں. ہم میں اور سلف میں فرق کیا ہے؟ دیکھیے وہ تعریف کے لائق تھے، ہم تعریف کے لائق نہیں. وجہ کیوں؟ وہ تعریف سے بھاگتے تھے، ہم تعریف کی طرف بھاگتے ہیں. اللہ ہم سب کی عبادت فرمائے، اس بیماری سے ہم کو شفا عطا فرمائے. تو چھٹی چیز اس میں یہ ہے، اور ایک چیز یہ ہے کہ جو آدمی جو عمل اللہ کے لیے نہیں ہوتا ہے، صرف اتنا نہیں ہے کہ عمل قبول نہیں ہوتا ہے بلکہ اس پر لعنت ہے اللہ کی طرف سے. ایسا عمل جو خالص اللہ کے لیے نہ ہو وہ اللہ کی لعنت کا حقدار ہے. لہذا وہ عمل بھی اللہ کی لعنت کا، وہ آدمی بھی اللہ کی لعنت کا حقدار بن جاتا ہے جو غیر اللہ کے لیے عمل کرتا ہے. کیوں آدمی خامخا اللہ کی لعنت کو دعوت دیتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الدنیا ملعون ملعون ما فیہا، دنیا ملعون ہے اور دنیا میں جو بھی ہے سب ملعون ہے، الا مبتغی بہ وجہ اللہ تعالی، سوائے اس کے جس کے ذریعے اللہ کی رضا چاہی گئی، سوائے اس شخص کے، سوائے اس عمل کے جو صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی رضا کی.
बाकी सारी चीजें दुनिया क्या है मलून। उलमा कहते हैं दुनिया से मुराद वो चीजें हैं जो बंदे को अल्लाह से गाफिल करती हैं। दुनिया से मुराद कौन सी चीजें हैं? वो चीजें जो बंदे को अल्लाह से काटे, अल्लाह से दूर करे, वो सारी चीजें दुनिया में आती हैं। माल दौलत दुनिया नहीं। इस इस्तिलाह में जब लानत की गई है, माल दौलत दुनिया नहीं है, वो माल दुनिया है जो बंदे को अल्लाह से गाफिल करे, वो तिजारत दुनिया है जो बंदे को अल्लाह से गाफिल करे। वरना अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन बंदों की तारीफ की है जो तिजारत करते हैं, कहा रिजाल ला तुल्हीहिम तिजारत वला बैउन अन ज़िक्रिल्लाह व इक़ामिस्सलाह व ईताइज़्ज़कात यखाफून यौमन ततक़ल्लबु फ़ीहिल क़ुलूबु वल अबसार। वो मर्द हैं रिजाल ला तुल्हीहिम तिजारत वला बैउन, उनकी तिजारत, उनका बेचना उनको गफलत में नहीं डालता। अल्लाह की याद से, वो इकामिस्सलाह नमाज कायम करने से, वो इताइज़्ज़का ज़कात देने से। क्यों ऐसा होता है? यखाफून यौमन ततक़ल्लबु फ़ीहिल क़ुलूब वल अबसार, वो एक ऐसे दिन से डरे डरे रहते हैं जिनसे निगाहें और दिल उलट पलट जाएंगे। क़यामत के दिन का आपको डर है, लिहाजा वो अपनी तिजारतों में रह के भी अल्लाह को याद करते हैं। तो वो दुनिया नहीं जो एक इंसान को अल्लाह से जोड़े, दुनिया वो है जो एक इंसान को अल्लाह से काटे। कहा कि दुनिया मलून है और उसमें जो कुछ भी है सब मलून है, सिवाय उसके जो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए। मब्तुगी बिही वजहुल्लाह, जिसके जरिए अल्लाह की रजा चाही गई हो। मसलन एक आदमी तिजारत में लगता है इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उस पर उसके घर वालों के हुकूक आयत किए हैं, अब उसका तिजारत में लगना अल्लाह के हुक्म की तामील में है, ये दुनिया नहीं है, इस पर लानत नहीं है। लेकिन एक आदमी तिजारत में लगता है ताकि माल पे माल कमाए और अय्याशी में उसको खर्च करे, ऐसा आदमी अल्लाह के लानत का हकदार है। क्यों? इसलिए कि उसने अल्लाह से दूरी के असबाब को अपनाया है और अल्लाह से दूरी की चीजों के लिए उसने सबब को हासिल किया। तो इस हदीस से भी मालूम होता है कि रियाकारी लानत का सबब है, बल्कि रियाकारी कयामत के दिन जिल्लत का सबब है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन समअ समअ अल्लाह बिही व मन राआ राआ अल्लाह बिही। जो आदमी लोगों को अपनी नेकी सुनाता है, कल अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी हकीकत सारे बंदों के सामने सुना देगा। और जो आदमी लोगों को दिखाता है, यानी दिखाने के लिए नेकी करता है, तो अल्लाह ताला उसका हाल कयामत के दिन सबको दिखा देगा। अल्लाह हम सबकी हिफाजत फरमाए। एक आदमी इसमें दो बातें मान ली, एक है रिया और दूसरे है सुमा। रिया क्या है? लोगों को नेकी करके दिखाना, ये लोगों के सामने होता है, लोग देख रहे हैं और ये नेकी कर रहा है। या आज सोशल मीडिया के जरिए से भी होगा कि नेकी किया, रिकॉर्ड करके लोगों को सुना दिखाया। सुमा क्या है? सुमा यह है कि आदमी नेकी करे और किसी ने उसको देखा नहीं, लेकिन फिर उस नेकी का तज़किरा लोगों के सामने इसलिए करे कि लोग उसकी तारीफ करें। तो एक है दिखावा, एक है दिखाना और दूसरे है सुनाना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं दोनों चीजें बुरी हैं। आप क्या फरमाते हैं? जो लोगों को दिखाने के लिए नेकी करता है, अल्लाह दिखा देगा उसका हाल, क्योंकि आज छुपा हुआ है। आज आदमी अल्लाह के लिए नेकी नहीं कर रहा है, उसके दिल का हाल छुपा हुआ है। यौम तुबल सवाइर, कयामत के दिन जब सारे भेद जाहिर किए जाएंगे तो उसके आमाल में उसकी नियत भी सबके सामने आ जाएगी। आज अमल जाहिर है, नेकी छुपी, उसकी नियत छुपी हुई है। कल कयामत के दिन अमल के साथ साथ नियतें भी जाहिर हो जाएंगी। तो कल कयामत के दिन जिसने अल्लाह को बंदों को दिखाने के लिए नेकी की, अल्लाह दिखा देगा उसका हाल क्या है, और जिसने सुनाने के लिए नेकी की, अलानिया सबके सामने बताया जाएगा कि इसने अल्लाह के लिए नहीं किया, इसने लोगों के लिए किया था। कितनी ज्यादा जिल्लत होगी। आज अगर किसी के बारे में लोग कहें कि अल्लाह के लिए नहीं करता है, लोगों को दिखाने के लिए करता है, किसी के घर वाले बोल दें ये ऐसे नहीं है जैसे तुम समझते हो, ये सब दिखावे के लिए करते हैं, आपको आगे सब बताते हैं,
कितनी जिल्लत होगी अगर उसके घर वाले बोले, उसके दोस्त अहबाब बोले, उसके करीबी लोग बोले, कितना खराब लगेगा। कल कयामत के दिन अल्लाह ताला अगर कहे ये मेरे लिए नहीं करता था, लोगों के लिए करता था, अल्लाह सुना दे उसका हाल और उसका सारा अमल, देखे लोग कि इसके दिल का हाल क्या था। इसका दिल अल्लाह की तरफ नहीं था, बंदों की तरफ था। अल्लाह की चाहत नहीं थी, बंदों की चाहत थी। अल्लाह का अजर नहीं, बंदों की तारीफ चाहता था। कल सबके सामने अल्लाह खोल के रख दे, कितना खराब लगेगा। आज एक आदमी कोई अमल करता है, उसको मालूम नहीं होता कि सीसीटीवी लगा हुआ है, बाद में रिकॉर्ड हो के लोग देखते हैं, उस आदमी को कितनी शर्मिंदगी होती कि लोग देख रहे हैं। मैं तो समझ रहा था कि कोई भी नहीं देख रहा है, लेकिन सीसीटीवी में सब रिकॉर्ड हो गया, आज सब देख रहे हैं। कल कयामत के दिन उसके दिल का हाल जब सब देख रहे होंगे कि इसका असली हाल ये था, इसका असली चेहरा ये था, कितना अफसोस होगा इंसान को, कितनी जिल्लत महसूस होगी। लिहाजा रियाकार कयामत के दिन उसके लिए जिल्लत के सिवा कुछ नहीं है। आखिरी चीज, रिया जहन्नम में जाने का जरिया है। रिया का अंजाम क्या है? जहन्नम। इखलास का अंजाम जन्नत, रिया का अंजाम जहन्नम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन तलब العلم ليماري به الصبح او ليباهي به العلماء او يصرف به وجوه الناس اليه فهو في النار। आज इल्म का चर्चा है और इंसान इल्म हासिल कर रहा है, नौजवान लड़के लड़कियां इंटरनेट के जरिए से, यूट्यूब के जरिए से, किताबें और बहुत सारे असबाब, व्हाट्सएप, फेसबुक, इल्म का लेना देना बढ़ गया। आज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो इसलिए इल्म हासिल करे, जो इसलिए इल्म हासिल करे, लियुमारी बिही अस्सुबह, कि वो कम समझ लोगों के साथ लड़ झगड़ के उन पर गालिब आए, उनको कंफ्यूज करे, मारा लड़ना और मिर्याह में मुब्तला करना, लोगों को कंफ्यूज कर देना। बालों का इंसान के पास थोड़ी मालूमात होती है, जुबानी ताकत होती है, बहस मुबाहसा करके क्या करता, फंसा देता, कैसे अटकाया उसको, जवाब ही देने नहीं आता। तो कोई आदमी इल्म इसलिए हासिल करे कि आम लोग असुबह कम समझ लो, ज्यादा लड़ाकू नहीं, ज्यादा इल्म उनके पास नहीं, ज्यादा बहुत अकलमंद नहीं, चालाक नहीं, भोले भाले सीधे साधे लोगों के साथ हुज्जतबाजी करके उनको कंफ्यूज करके इसलिए इल्म हासिल करे, आओ लियुबाही बिल उलमा, ताकि वो इसलिए इल्म हासिल करे कि इतना इल्म हासिल करे कि उलमा के बराबर शुमार करने किया जाने लगे, ये उलमा का कंपटीटर हो जाए, बाहा फखर करना बराबरी करके, ये उलमा के साथ मुफाखरत करे, उनकी बराबरी के लिए इल्म हासिल करे कि इसका शुमार भी उलमा में होने लगे, और यसरिफ भी वजूह الناس इलैही, या इसलिए इल्म हासिल करे कि लोग पलट के उसको देखने लगे, लोगों के चेहरे उसकी तरफ मुतवज्जे हो जाए, वो लोगों का मर्जे बन जाए, घूम फिर के लोगों को मेरे पास आना पड़ता है, इसलिए इल्म हासिल करें कि लोगों की अटेंशन का मरकज वो बन जाए, चेहरे उसकी तरफ फिरे, रास्ते से गुजरे तो लोग पलट के इशारा कर, यही वो है, हाँ देखो ये वो है, इसलिए इल्म हासिल करें कि लोगों की अटेंशन अपनी तरफ करें, लोगों की तवज्जोहात का मरकज बने। क्या है इसके लिए? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, फहुवा फिन्नार, जहन्नम के आग में जाएगा, जहन्नम में जाएगा। इसलिए एक आदमी दीनी मजालिस में आए, दीन का इल्म हासिल करे, चाहे वो जिस जरिए से भी इल्म हासिल करे, याद करे, सीखे, समझे दीन को, अपने जहल को दूर करने, दूसरों के जहल को दूर करने, अपने आमाल की इसलाह करने, अल्लाह को राजी करने के लिए आदमी अमल करे, चाहे छोटे से छोटा अमल हो, अल्लाह के लिए आदमी अमल करे, अल्लाह की रिजा मकसूद हो, अल्लाह की रिजा मकसूद, अल्लाह राजी हो, सब नाराज हो, अल्लाह सबको राजी कर सकता है, अल्लाह नाराज हो, सब राजी हो जाए, सब मिलकर अल्लाह को राजी नहीं कर सकते, अल्लाह राजी हो जाए तो अल्लाह ताला वो अता कर सकता है जो कोई नहीं दे सकता। अल्लाह के पास वो सब कुछ है जो लोगों के पास नहीं है। क्यों एक आदमी गैरुल्लाह के लिए अमल करे? क्यों ना आदमी अपनी नेकियों को बचाए? क्यों ना आदमी उनकी हिफाजत करे? तो अल्लाह के लिए अमल करना ये आदमी की नेकियों की हिफाजत है और जन्नत का दाखला है, जहन्नम से हिफाजत है। आखिरी बात कह के अपनी बात को खत्म करता हूँ।
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اول الناس یقضى یوم القیامۃ علیہ، قیامت کے دن سب سے پہلے جن کا فیصلہ ہوگا کون لوگ ہیں؟ رجل استشهد فأوتي به فعرفه نعمه فعرفها، سب سے پہلے اس آدمی کو لایا جائے گا جو شہید ہوا تھا دنیا میں، اللہ کے دین کے لیے لڑتے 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 اس نے اپنی جان دے دی، اس کو قتل کر دیا گیا۔ رجل استشهد فأوتي به، اس کو لایا جائے گا فعرفه، اللہ تعالیٰ اپنی نعمتیں اس پر جتائے گا، اس کو میں نے یہ دین دیا، تجھ کو میں نے صحت دی، تجھ کو میں نے مال و دولت دی، تجھ کو موقع دیا، یہ دیا یہ دیا، اللہ اپنی نعمتیں اس کو گنائے گا۔ فعرفہ نعمہ فعرفہ، وہ کہے گا ہاں اللہ تو نے یہ سب کچھ مجھ کو دیا، نیکیوں کے موقع دیے، صحت دیا، عافیت دی، مال دیا اور سب کچھ دیا، تو نے سب کچھ مجھ کو دیا، وہ مانے گا، تسلیم کرے گا۔ قال فما عملت فیہا، اللہ تعالیٰ اس سے سوال پوچھے گا، یہ سب نعمتیں تجھ کو میں نے دی، ان نعمتوں کو لے کے تو نے کیا کیا، ان نعمتوں کا تو نے کیا حق ادا کیا؟ فما عملت فیہا، ان نعمتوں میں تو نے کیا کیا، اس موقع کا تو نے کیا استعمال کیا؟ فما عملت فیہا، وہ کہے گا قال قاتلت فیک حتی استشهد، کہے گا اللہ میں تیرے لیے لڑا یہاں تک شہید ہو گیا، میں تیرے لیے لڑا یہاں تک کہ تیرے لیے میں شہید ہو گیا، قتل ہو گیا۔ قال کذب، اللہ کہتے نہیں، جھوٹ بولتا ہے، کذب تو جھوٹ بولتا ہے، ولکنک قاتلت لان یقال جری، بلکہ تو اس لیے لڑا کہ لوگ تجھ کو کہیں بہت بہادر آدمی تھا، تو اس لیے لڑا کہ تیرے بارے میں لوگ کہیں کہ بہت جری آدمی ہے، بہت جرت والا ہے، بہادری والا ہے۔ فقد قیل، تجھ کو کہا گیا، لوگ بول چکے تجھ کو شہید، بول چکے تجھ کو بہادر، اور ثم امر به وصحب علی وجهه حتی القی فی النار، آپ فرماتے ہیں اس آدمی کو گھسیٹ کے منہ کے بل جہنم میں نہیں دیا جائے گا۔ اس آدمی نے اپنی جان دی، وہ اللہ کے دین کے لیے لڑتے لڑتے قتل ہو گیا، وہ دنیا میں زندہ بھی نہیں رہا، لوگ اس کو اس کے بعد بولے کے بعد، کیا زبردست لڑائی، کیوں جہنم میں گیا؟ وہ جہنم میں کیوں گیا؟ صرف اپنی نیت کی وجہ سے، ایک گندی نیت آدمی کو منہ کے بل گھسیٹ کے جہنم میں جانے کا ذریعہ بنتی ہے۔ جان دے کے بھی جنت نہیں، جان دے کے اپنی زندگی اس نے دے دی، اپنی زندگی دے کے بھی وہ جنت نہیں پا سکا، اس کے بعد بھی جہنم نہیں گیا، کیوں؟ صرف اپنی نیت کی وجہ سے۔ نیت اتنی اہم ہے، اور جہنم میں ایسا بھی نہیں منہ کے بل گھسیٹ کے ذلیل کر کے اللہ جھوٹا بول کے اس کو جہنم میں، تو جھوٹا آدمی ہے۔ آپ بتائیے اللہ جھوٹا بولے کس کو؟ تو بولے گا تیرے لیے لڑا، نہیں جھوٹا ہے، تو نے اللہ کے دین کے لیے نہیں، میرے لیے نہیں، تو نے لوگوں کے لیے تعریف کریں گے لوگ کتنا بہادر آدمی، بولے لوگ مل گیا تجھ کو جو چاہیے تھا، میرے پاس کچھ نہیں، جہنم میں گھسیٹ کے منہ کے بل جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ کہ وہ آدمی جس نے اپنی زندگی اللہ کے لیے دینی ہے۔ دوسرا آدمی، ورجل تعلم العلم وعلمه وقرأ القرآن، دوسرا آدمی کون ہے؟ جس نے علم حاصل کیا اور لوگوں کو سکھایا اور قرآن پڑھتا، قرآن کا ماہر، اسلامی علوم کا ماہر، دین کا علم رکھنے والا عالم، دین کا داعی، دین سکھانے والا، دین کا ماہر، ایسا آدمی بہت ہی ابھی لایا جائے گا اس کو، فعرفہ نعمہ فعرفہ، اللہ تعالیٰ اس کو اپنی نعمتیں جتائے گا، اور وہ اپنی ان نعمتوں میں اللہ رب العالمین کے احسانات کا اعتراف کرے، مانے گا ہاں تو نے مجھ کو دیا۔ قال فما عملت فیہا، اللہ اسے پوچھے گا یہ سارا پا کے تو نے کیا کیا، کیا ادا کیا اس کا؟ وہ کہے گا تعلمت العلم، کہے گا اللہ میں نے علم حاصل کیا، میں نے دین کا علم سیکھا، وعلمتہ اور لوگوں کو سکھایا، وقرأت فیک القرآن، اور اللہ تیری خاطر میں نے قرآن پڑھا، میں نے تیرے لیے قرآن کو پڑھا۔ قال کذبت، اللہ تعالیٰ کہے گا تو نے جھوٹ، تو جھوٹ بولتا ہے، کذبت، ولکنک تعلمت العلم لیقال عالم، تو نے اس لیے سیکھا تاکہ لوگ اس کو عالم کہیں، تو نے اس لیے علم حاصل کیا تاکہ لوگوں کے درمیان تو علم والا کہلائیں، تو اس کو علم سے جوڑ کے تیری تعریف لوگ کہیں۔
तो उसको मकाम मिले इल्म वाला, तो इसलिए इल्म हासिल किया। وَلَكِنَّكَ تَعَلَّمْتَ الْعِلْمَ لِيُقَالَ عَلِمْ وَقَرَأْتَ الْقُرْآنَ لِيُقَالَ هُوَ قَارِئ، تو نے قرآن اس لیے پڑھا کہ لوگ کہ جو بھی ہے دنیا میں یہ لقب تجھ کو مل گیا، فقط قیل کہا جا چکا ہے، ہو گیا جس کے لیے کیا تھا مل گیا تجھ کو۔ ثُمَّ أُمِرَ بِهِ وَصُحِبَ عَلَى وَجْهِ حَتَّى أُلْقِيَ فِي النَّارِ، اور حکم اللہ تعالیٰ دے گا منہ کے بل گھسیٹ کے اس کو جہنم میں پھینک دیا جائے۔ عالم ہے، لوگوں کو دین سکھانے والا، اللہ کا پاک کلام قرآن پڑھنے والا، قرآن و سنت کے علم کا ماہر، اپنی زندگی علم کے لیے دینے والا، لوگوں کو دین سکھانے والا، اس کے ذریعے لوگ جنت میں گئے۔ کسی کو قرآن سکھایا، کسی کو حدیث سکھائی، کسی کو توحید سکھائی، کسی کو سنت سکھائی، وہ لوگ اس کے علم کو لے کے اس پر عمل کر کے جنت پہ گئے، اس کو منہ کے بل گھسیٹ کے جہنم میں پھینک دیا گیا۔ کیوں؟ تاکہ لوگوں میں میرا نام ہو، میرا چرچا ہو، میرا مقام لوگوں کی نگاہ میں بلند ہو جائے۔ دنیا میں جس کے لیے کیا تھا مل گیا تجھ کو، منہ کے بل گھسیٹ کے جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ تین، ورجل وسع اللہ علیہ واعطاه من اصناف المال كله، تیسرا آدمی وہ ہے جس کو اللہ دنیا میں بہت وسعت اس کو دی، اور دنیا میں قسم قسم کے مال اللہ رب العالمین نے اس کو عطا کیا، جانور دیے، سونا چاندی، زیورات، درہم و دینار، مال، روپیہ، پیسہ، موٹر گاڑی اور سب کچھ اللہ نے اس کو دیا، زمینیں، سب نعمتیں اس کو دی اللہ نے، دنیا کی مختلف قسم کی نعمتیں اللہ نے اس کو عطا کی۔ فاعطی بہ، اس کو بھی لایا جائے گا، فاعرفہ نعمہ فاعرفہ، اللہ اپنی نعمتیں اس کو ایک ایک کر کے گنائے گا، وہ اللہ کی نعمتوں کا اعتراف کرے گا، ہاں اللہ تو نے یہ دیا، یہ دیا، اللہ تو نے دیا مجھ کو، بہت عطا کیا تیرے مجھ کو۔ قال فما عملت فیہا، اللہ اسے پوچھے گا ان نعمتوں میں تو نے کیا کیا، یہ سب کچھ لے کے کیا گیا تو، میں نے سب کچھ تجھ کو دیا، اس کا حق کیا ادا کیا تو نے، اس مال کا تو نے کیا حق ادا کیا؟ وہ کہے گا قال ما ترکت من سبیل تحب ان ينفق فيها الا انفقت بها، اللہ کوئی راستہ ایسا نہیں ہے جس میں خرچ کرنا تجھ کو پسند ہو اور میں نے اس میں خرچ نہ کیا ہو، ایسا ایک بھی راستہ نہیں ہے، ہر فیلڈ میں میں نے خرچہ کیا، تیری جس چیز میں تیری رضا ہے، جو جو تجھ کو پسند ہے، جو جو خیر کے کام ہے، میں نے ہر خیر کے اندر خرچ کیا، میں ہر جگہ، اور کس کے لیے کیا؟ لک، تیرے لیے، تیرے لیے کیا۔ اللہ تعالیٰ اسے کہے گا قدم جھوٹ بولتا ہے، جھوٹا ہے، اللہ کے سامنے کھڑے ہو کے جھوٹ قدم، تو جھوٹ بولتا ہے، تو جھوٹا ہے۔ وَلَاكِنَّكَ فَعَلْتَ لِيُقَالَ هُوَ جَوَاز، تو نے اس لیے کیا کہ تیرے بارے میں لوگ کہیں بڑا سخی آدمی ہے، بڑا سخی آدمی ہے، کیا سخی آدمی ہے، اس میں بھی خرچ، اس میں بھی خرچ، اس میں بھی خرچ، کوئی رستہ ایسا نہیں جس میں خرچ نہیں کرتا ہے، بڑا سخی آدمی ہے۔ لیوقال ہوا جواد، فقد قیل، یہ کہا جا چکا ہے۔ ثم امر به وصحب على وجهه والقی فی النار، پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ حکم دے گا اور اس کے منہ کے بل گھسیٹ کے، اس کو آپ دیکھیں منہ کے بل گھسیٹنا کس کو کہتے ہیں، پاؤں پکڑ کے منہ کے بل گھسیٹ کے اس کو لے جایا جائے اور اس کو جہنم میں پھینک دیا جائے، اتنی ذلت، اتنی ذلت، مال، علم، جان، تینوں چیزیں دینے والے اللہ تعالیٰ کے دین کے لیے گناہ میں اس نے مال نہیں لگایا، اپنے علم کے بعد گناہ والا کام اس نے نہیں کیا، اس نے لوگوں کو دین سکھایا، قرآن کی تلاوت کی، بھلائی ہوئی ہے، اس نے اس کے باوجود بھی صرف ایک وجہ سے، کیوں؟ اللہ کے لیے عمل نہیں، لوگوں کی تعریف کے لیے، اس کو منہ کے بل گھسیٹ کے جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ لہذا ریا معمولی چیز نہیں، ہم ایک ایسے دور میں جی رہے ہیں جس میں ریاکاری کے برا ہونے کا احساس ختم ہوتا جا رہا ہے، نیکی کی تشہیر کرنے کو بھی نیکی کا حصہ سمجھنے لگا ہے، اپنی نیکی کی تشہیر کو بھی آدمی نیکی کا حصہ سمجھنے لگا ہے، اتنے بگڑے ہوئے دور میں ہوئے کہ خیر اور شر کا، اس کی پہچان، اس کی سمجھ انسان سے ختم ہوتی چلی جاتی ہے، اپنی نیکیوں کو چھپانا چاہیے۔ زین العابدین رحمہ اللہ، انشاءاللہ کسی دن ہم اس کی تفصیل دیکھیں گے،
زین العابدین رحمہ اللہ جب ان کو جنازے میں جب ان کو کپڑے اتارے گئے اور غسل دیا گیا, پیٹھ پر ان کے زخم تھے. یہ کیا زخم تھے؟ رات کے اندھیرے میں وہ نکلتے تھے اپنی پیٹھ پر بوجھ کھانے کا لاد کر, جو بھی فقرا اور بیوہ اور اس طرح کے محتاج لوگ تھے ان کو لے جا کے کھلاتے تھے. ان کی زندگی میں کبھی معلوم نہیں پڑا, ان کی وفات کے بعد معلوم پڑا کہ ایسا کرتے تھے, اور اتنی زندگی بھر انہوں نے اس کو کیا کہ ان کی پیٹھ پر اس کی وجہ سے نشان بنے ہوئے تھے, اس کے بوجھ کی وجہ سے. وفات کے بعد ان کی نیکیاں معلوم ہوتی تھی. آج ہم لوگ اپنی نیکیوں کو ایک لمحہ بھی ہم اس کے لوگوں کو معلوم ہونے میں تاخیر نہیں کرتے, یہاں نیکی کی وہاں پوری دنیا کو معلوم. تو 60 سال 50 سال تک نیکی کرتے رہتے تو معلوم نہیں پڑتا. بات سلف کہا یہ تھا کہ وہ تلاوت کرتے رہتے تھے, گھر میں کوئی آ گیا وہ سب پر کپڑا ڈال کے لیٹ جاتے تھے تاکہ لوگوں کو معلوم نہ رہے کہ تلاوت کر رہے تھے. بعض سلف ایسے ہوتے تھے کہ بیوی کو معلوم نہیں پڑتا تھا, ان کی بیوی خود فرماتی کیا میرے ساتھ لیٹے رہتے تھے اور رات کے وقت میں جیسے ماں اپنی بچے کو تھوڑا آہستہ سے دور کر کے اس سے الگ ہوتی ہے دودھ پلاتے پلاتے, ویسی میرے بازو لیٹے رہتے تھے, مجھ سے ایک دم آہستہ سے الگ ہو کے رات میں تہجد کی نماز پڑھتے تھے. یہ سمجھتے تھے کہ میں نہیں جانے, حالانکہ مجھ کو معلوم ہوتا تھا. اپنی بیوی سے اپنی تہجد کی نماز چھپاتے تھے. ایک وہ دور تھا. آج ہم لوگ ہیں کہ دنیا میں ہم اپنی نیکیوں کی تشہیر اس طرح کرتے ہیں گویا کہ یہ بھی ایک نیکی ہے. اللہ ہم سب کی عبادت فرمائے, اللہ کے لیے عمل. آپ دیکھیے عرش کے سائے میں رہنے والے لوگوں میں سے کون کون ہے. رجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ, آدمی تنہائی میں اللہ کو یاد کر کے اس کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے ہیں. آدمی اپنے دائیں ہاتھ سے صدقہ کرے بائیں کو معلوم نہیں پڑے. آدمی اس کا دل مسجد میں معلق رہے. عورت زنا کی دعوت دے کہ نہیں انی اخاف اللہ, نہیں مجھے اللہ کا ڈر, نہیں کر سکتا. یہ ساری چیزیں آپ اس کی اصل میں دیکھیں گے تقوی اور اخلاص آپ کو دکھائی دے گا. رجل اللہ کے لیے محبت کرنے والے کس وجہ سے؟ اخلاص اللہ کی خاطر. اخلاص زندگی سے نکل جائے. اخلاص کا اعمال سے نکلنا ایسے ہے جیسے انسان کے جسم سے روح کا نکل جانا. وہ عمل مردہ ہے جس میں اخلاص نہ ہو. وہ عمل بے جان ہے. وہ عمل جنت تک نہیں جا سکتا ہے. وہ کسی کو جنت میں نہیں لے جا سکتا جس میں اخلاص نہ ہو. اللہ ہم سب کو اللہ کی خاطر نیکیاں کرنے والا بنائے. سب سے سمجھدار آدمی وہ ہے جو نیکی کرنے کے بعد مرنے تک اس نیکی کی حفاظت کرے اور وہ نیکی اس کو جنت میں لے جائے. عقل مند آدمی وہ نہیں ہے جو نیکی کرے اور پھر اس نیکی کو خود ہی برباد کر دے. جیسے ایک انسان کپڑا بنے اور پھر اپنے ہاتھوں اس کپڑے کو پھاڑ دے, جاہل آدمی ہے. اس نے اپنے کیوے کو خود تباہ کر دیا. ایک عورت اچھا کھانا بنائے اور پھر اس کھانے کے اندر مٹی ڈال دے, اس سے زیادہ جاہل کون ہو سکتا ہے؟ یہ ساری محنت کو خود ہی برباد کر دیا. ویسے ایک آدمی محنت کر کے نیکی کرے لیکن اپنی نیت کے بگاڑ کی وجہ سے اللہ رب العالمین کی نزدیک اس نیکی کو غیر مقبول بنا دے, خود ہی نیکی کرے اور خود ہی ایسا کام کرے کہ اللہ قبول نہ کرے, اس سے زیادہ جاہل کون ہو سکتا ہے؟ اللہ رب العالمین ہم سب کو اخلاص کی توفیق عطا فرمائے اور یہ آکاری سے ہم سب کی عبادت فرمائے. اقول ہذا واستغفر الله لی ولکم.